Hello, myself Sangeet Gaurav Singh. I am senior faculty of physical chemistry at CLC. Now we discuss about CAM DTS 3, which contain chapters thermodynamics, thermochemistry, solid state, chemical kinetic, nuclear chemistry, as well as surface chemistry. Let us see the question number one. In question number one, butter is colloidal solution. The butter is example of gel sol. In gel, DP is liquid and DM is solid. So in butter, DP is liquid and DM is solid. Correct answer is second. Now we should move next question, question number two. Then we discuss about question number two. In question number two, which property of colloidal solution are depend on charge of the colloidal particles? Coagulation. Coagulation is carried out. देखिए coagulation हम lyophobic colloidal solution का करते हैं. तो lyophobic colloidal solution का जब coagulation करते हैं तो हम electrolyte add करते हैं. तो colloidal solution का जो colloidal particle है उस पर either positive or negative charge होता है, जिस कारण से वो stable है. तो अगर हम उसके charge nature को neutral कर दें तो वो colloidal particles आपस में aggregate करेंगे, bigger in size होंगे और due to gravity settle down हो जाएंगे और उनके precipitation को by adding electrolyte प्रोसेस कहा जाएगा कोएगुलेशन. तो कोएगुलेशन चार्ज आप कोलाइडल पार्टिकल पे डिपेंड करेगा. इलेक्ट्रोफोरेसिस की बात करें तो इलेक्ट्रोफोरेसिस मोमेंट ऑफ कोलाइडल पार्टिकल इन प्रेजेंस ऑफ एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड को बोला जाता है. इट मींस इफ कोलाइडल पार्टिकल्स आर पॉजिटिवली चार्ज देन दे मूव टुवर्ड्स कैथोड, प्रोसेस नोन एज कैटाफोरेसिस. इफ कोलाइडल पार्टिकल्स आर नेगेटिवली चार्ज देन दे मूव टुवर्ड्स एनोड, प्रोसेस इज नोन एज एनाफोरेसिस. So electrophoresis also depend on charge nature of colloidal particles. In electroosmosis, movement of DM take place in presence of external electric field through SPM, semipermeable membrane. So coagulation, electrophoresis and electroosmosis are the property of colloidal solution which are related with charge nature of colloidal particle. While Tyndall effect observed due to scattering of light by colloidal particles. So during scattering of light, size of colloidal particle nearly equals to wavelength of light scattered. It means property of Tyndall effect is not depends on charge nature of colloidal particles. So correct answer is A, B and C. That is third option is correct option. Now we should move next question. Question number three. Gold salt is example of metallic salt, and metallic salts are lyophobic in nature. Metallic salts are negatively charged colloid, as well as metallic salts are multimolecular colloid, because in metallic salt colloidal particles are aggregate of too many atoms. So these are example of multimolecular colloids, and that's why the correct option is A, C, D, that is third. Next question. Question number four. Which of the following maximum coagulation power with stannic hydroxide? So stannic hydroxide SnO2, stannic hydroxide SnOH4 is example of positive charge colloid. That's why coagulating ion is negative charge ion, and according to Hardy-Schulze rule, if valency of negative charge ion increases, then coagulation
power of the electrolyte increased. That's why correct answer is 4. Next question number 5. In Ki solution, if dilute aqueous solution of HgNO3 in excess is added, then positively charged sol of Hg is formed due to adsorption of. So we take Ki solution and HgNO3 excess. Which form PPT of AGI plus AgNO3 left. This PPT of AGI adsorbed common ion Ag plus and become positive charge collide. So positive charge collidal nature of AgI is due to preferentially adsorption of Ag plus ion. Next question, question number 6. In this closed insulated container, means Q equals to 0, because in insulated container there is no transfer of heat between system and surrounding. According to first law of thermodynamics, del E equals to del Q plus W. That is del E equals to W. Pedal to increase the temperature. If we increase temperature of the system, then del E should be not equals to 0. It means W is also not equal to 0, and due to increase in temperature of the system, del E must be positive and W also positive. That is, both are not equal to 0. Then correct answer is the second. Now we should move question number 7. For question number 7, according to first law of thermodynamics, which one of the following is correct? For an isolated process means Q equals to 0. Isothermal process means del T equals to 0. If del T equals to 0, according to first law, del U equals to Q plus W. Del T equals to 0. Q equals to plus W, del T equals to 0. If system contain ideal gas, then del U must be 0 in isothermal process. But system does not contain ideal gas, so del U may not be 0. That's why option first is incorrect. For isochoric process, del V equals to 0. W equals to 0. According to first law of thermodynamics, del U equals to Q plus W, that is del U equals to Q, not minus Q. If you say del U equals to minus Q, it means heat must be released from the system, and this condition is not specified in this options. So option number second is also incorrect. For option number third, for an adiabatic compression, for adiabatic process, Q equals to 0. For compression, W should be positive.
अकॉर्डिंग टू फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स डेल यू इक्वल्स टू जीरो प्लस डब्ल्यू. सो ऑप्शन नंबर थर्ड इज नॉट करेक्ट. फॉर ऑप्शन नंबर फोर साइक्लिक प्रोसेस, इन साइक्लिक प्रोसेस डेल यू विच इज स्टेट फंक्शन प्रॉपर्टी. तो फॉर साइक्लिक प्रोसेस चेंज इन स्टेट फंक्शन प्रॉपर्टी मस्ट बी जीरो. सो इन साइक्लिक प्रोसेस डेल यू इक्वल्स टू जीरो. अकॉर्डिंग टू फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स डेल यू इक्वल्स टू क्यू प्लस डब्ल्यू. जीरो इक्वल्स टू क्यू प्लस डब्ल्यू और क्यू इक्वल्स टू माइनस डब्ल्यू. सो करेक्ट आंसर इज फोर. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच वन ऑफ द फॉलोइंग करेक्ट फॉर एन आइडियल गैस अंडर गोज डिफरेंट प्रोसेस ड्यूरिंग एडियाबेटिक एक्सपेंशन. एडियाबेटिक एक्सपेंशन क्यू इक्वल्स टू जीरो. क्यू इक्वल्स टू जीरो फॉर एडियाबेटिक एक्सपेंशन मीन्स डब्ल्यू शुड बी नेगेटिव. टेम्परेचर ऑफ गैस डिक्रीजेस. फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स यूज करेंगे हम. डेल यू इक्वल्स टू क्यू प्लस डब्ल्यू, दैट इज डेल यू इक्वल्स टू माइनस डब्ल्यू. सिस्टम आइडियल गैस रखा हुआ है और आइडियल गैस के लिए डेल यू की वैल्यू एन सी वी डेल टी इक्वल्स टू माइनस डब्ल्यू या डेल टी जो मिलेगा हमको नेगेटिव. तो टेम्परेचर डिक्रीज करेगा, यानी कि ड्यूरिंग एडियाबेटिक एक्सपेंशन टेम्परेचर ऑफ गैस डिक्रीजेज. फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है. एडियाबेटिक कंप्रेशन, अगर हम कंप्रेशन की बात करते हैं तो कंप्रेशन कहते ही डब्ल्यू पॉजिटिव हो जाएगा. एडियाबेटिक है क्यू जीरो रहेगा तो डेल यू की वैल्यू प्लस डब्ल्यू आएगी तो डेल्टा टी पॉजिटिव आएगा. उस दौरान टेम्परेचर बढ़ना चाहिए जबकि ऑप्शन में दिया है घटेगा, इसलिए ये इनकरेक्ट. ड्यूरिंग आइसोथर्मल, थर्ड ऑप्शन, ड्यूरिंग आइसोथर्मल एक्सपेंशन तो आइडियल गैस लिए हैं इसलिए डेल यू की वैल्यू हम लिख सकते हैं एन सी वी डेल टी. आइसोथर्मल प्रोसेस है तो डेल टी की वैल्यू जीरो होगा तो डेल यू भी जीरो होगा. तो आइसोथर्मल एक्सपेंशन करें या आइसोथर्मल कंप्रेशन करें दोनों केस में डेल टी की वैल्यू जीरो होना चाहिए. और अगर डेल टी का वैल्यू जीरो है तो टेम्परेचर चेंज नहीं होगा, इसलिए करेक्ट आंसर इसका जाएगा फर्स्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग इज पाथ फंक्शन. तो वर्क डन, हीट एनर्जी और पाथ फंक्शन क्वांटिटी, वाइल इंटरनल एनर्जी, एंथैल्पी एंड एंट्रोपी आर स्टेट फंक्शन प्रॉपर्टी. सो करेक्ट आंसर इज थर्ड. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी. एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी आर प्रॉपर्टी विच डिपेंड्स ऑन साइज ऑफ द सिस्टम. सो गिव्स फ्री एनर्जी, एंट्रोपी एंड एंथैल्पी. These three properties depend on size of the system and these are extensive property. So correct option is fourth. Next question. Temperature of 1 mole of gas is increased by 2 degree centigrade. N की value 1 mole है. Del T given है 2 degree centigrade. और del T को हम degree centigrade और Kelvin दोनों में same ले सकते हैं. एट कॉन्स्टेंट प्रेशर, तो प्रेशर यहाँ पे कॉन्स्टेंट है. वर्क डन फाइंड करना है हमको, तो वर्क डन इक्वल टू हम कह सकते हैं माइनस पी डी भी, या हम लोग बोल सकते हैं माइनस एन आर डी टी गैस के लिए, क्योंकि जब आइडियल गैस है या गैस है तो पी भी की जगह पे एन आर टी कर देंगे, पी डी भी है तो एन आर डी टी आ जाएगा. और डेल टी की वैल्यू जो है वो दिया हुआ है 2 केल्विन, एन केवल 1 तो माइनस 1 आर इंटू 2 आर, दैट इज माइनस 2 आर. माइनस एन रिप्रेजेंट करेगा वर्क डन बाय द सिस्टम, तो यहाँ पे साइन नहीं दिया है तो हमारे लिए करेक्ट आंसर होगा सेकेंड. नेक्स्ट, अ सैंपल ऑफ एन आइडियल गैस एक्सपेंड 1 मीटर क्यूब. तो वी वन की वैल्यू हो गई 1 मीटर क्यूब, वी टू की वैल्यू है 3 मीटर क्यूब. रिवर्सिबल प्रोसेस है, तो अगर प्रोसेस रिवर्सिबल है तो रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए पी एक्सटर्नल की वैल्यू होती है पी गैस के बराबर. क्या चाहिए, वर्क डन चाहिए हमको, तो डी डब्ल्यू इक्वल्स टू माइनस पी एक्सटर्नल इंटू डी वी.
रिवर्सिबल प्रोसेस है, तो डी डब्ल्यू रिवर्सिबल इक्वल्स टू माइनस पी गैस डी वी, और पी गैस की जो वैल्यू है वो के वी स्क्वायर डी वी। तो हम कह सकते हैं कि डी डब्ल्यू इक्वल्स टू माइनस के वी वन टू वी टू वी स्क्वायर डी वी। और फिर हम इसे आगे प्रोसीड करेंगे कि हम लोगों ने पाया है W इक्वल्स टू माइनस के बाई थ्री वी टू क्यूब माइनस वी वन क्यूब। अब हम W इक्वल्स टू माइनस के की वैल्यू 6 और ये बार मीटर टू डी पावर माइनस 6 है, बार मीटर टू डी पावर 6 हो जाएगा। और V2 की वैल्यू हम लेंगे 3 का क्यूब माइनस V1 1 का क्यूब, और ये मीटर टू डी पावर 9 हो जाएगा क्योंकि मीटर का क्यूब तो क्यूब करोगे तो 9। फिर हम W को चेंज करेंगे माइनस 6 इंटू 27 माइनस 1 एंड ये बार मीटर टू डी पावर 3। इसे हम चेंज करेंगे माइनस 6 इंटू 26 इंटू 10 टू डी पावर 5, बार को चेंज कर दिए न्यूटन मीटर स्क्वायर एंड मीटर क्यूब। ये मीटर स्क्वायर इसको कैंसिल करेगा, न्यूटन मीटर दैट इज जूल, एंड इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमको आंसर मिलेगा जूल में, और जब जूल को हम 10 टू डी पावर 3 से डिवाइड करेंगे आंसर हो जाएगा इन किलो जूल, एंड करेक्ट आंसर मिलेगा फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन विच ऑफ द फॉलोइंग रिएक्शन चेंज इन एंथैल्पी इज ग्रेटर देन चेंज इन इंटरनल एनर्जी। तो चेंज इन एंथैल्पी डेल एच इक्वल्स टू डेल यू प्लस डेल एन जी आर टी। अगर हमें डेल एच की वैल्यू डेल यू से ज़्यादा रखना है तो डेल एन जी शुड बी ग्रेटर देन जीरो। इन क्वेश्चन नंबर वन डेल एन जी, ऑप्शन नंबर वन डेल एन जी इक्वल्स टू जीरो। इन ऑप्शन नंबर टू डेल एन जी टू माइनस वन प्लस टू दैट इज माइनस वन। इन ऑप्शन नंबर थ्री डेल एन जी इक्वल्स टू टू माइनस वन विच इज वन, करेक्ट आंसर हो जाएगा हमका 3। एंड इन ऑप्शन नंबर फोर डेल एन जी इक्वल्स टू वन माइनस वन, सो करेक्ट आंसर इज 3। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन एक्सोथर्मिक रिएक्शन। 1, 2, 3 and 4 ऑप्शंस रिप्रेजेंट दीज रिएक्शंस आर कंबसन रिएक्शन। कंबसन रिएक्शंस आर एक्सोथर्मिक इन नेचर, बट इन कंबसन रिएक्शन ऑक्सीडेशन टेक प्लेस। इन ऑप्शन नंबर सेकेंड ऑक्सीडेशन ऑफ कार्बन टेक प्लेस फ्रॉम माइनस फोर टू प्लस फोर। इन ऑप्शन नंबर थर्ड ऑक्सीडेशन ऑफ कार्बन टेक प्लेस। इन ऑप्शन नंबर फोर ऑक्सीडेशन ऑफ हाइड्रोजन टेक प्लेस। सो इन रिएक्शन सेकेंड थर्ड एंड फोर दीज आर एक्सोथर्मिक रिएक्शन एनर्जी रिलीज। इन फर्स्ट ऑप्शन ऑक्सीडेशन ऑफ फ्लोरिन डज नॉट टेक प्लेस, सो इट इज एंडोथर्मिक इन नेचर। तो कंबसन रिएक्शन आर एक्सोथर्मिक इन नेचर व्हेन आइदर कंप्लीट ऑक्सीडेशन और ऑक्सीडेशन ऑफ एलिमेंट ड्यूरिंग कंबसन टेक प्लेस। अगर कंबसन के दौरान ऑक्सीडेशन नहीं हो रहा है तो वह एक्सोथर्मिक रिएक्शन नहीं होगा कंबसन होने के साथ, तो कंबसन होगा ही नहीं, क्योंकि जब भी आप कंबसन कर रहे हो तो उस कंबसन के दौरान कंपाउंड के एलिमेंट का ऑक्सीडेशन होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन,
डिटरमाइन स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ पी एच थ्री फ्रॉम द फॉलोइंग डेटा। तो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ पी एच थ्री फाइंड करना है, हमारे पास रिएक्शन है 4 पी एच थ्री गैस प्लस 8 ओ टू गैस विच गिव्स पी फोर ओ टेन सॉलिड प्लस 6 एच टू ओ लिक्विड। इस रिएक्शन का एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन दिया हुआ है, तो वी नो दैट एंथैल्पी ऑफ स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन शुड बी इक्वल टू समेशन ऑफ समेशन ऑफ स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ प्रोडक्ट माइनस समेशन ऑफ स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ रिएक्टेंट। सो माइनस 4721.2 शुड बी इक्वल टू प्रोडक्ट P4O10 माइनस 2984 प्लस 6 इंटू एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ वाटर माइनस 286 माइनस एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ ऑक्सीजन इज टेकन एज 0 इन स्टैंडर्ड कंडीशन बिकॉज इट इज स्टेबल स्टेट ऑफ द ऑक्सीजन इन एलिमेंटल फॉर्म एंड 4 इंटू स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ PH3। इन डेटाज को हम सॉल्व करेंगे तो हमें करेक्ट आंसर मिल जाएगा एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ PH3 सेकेंड ऑप्शन। नेक्स्ट बाय यूजिंग फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन चेंज इन स्टैंडर्ड एंथैल्पी मोलर एंथैल्पी ऑफ वेपोराइजेशन ऑफ एथेनॉल। तो एथेनॉल का एंथैल्पी ऑफ वेपोराइजेशन गिवन है, बॉन्ड एंथैल्पी दिया हुआ है और हमें फाइंड करना है आइसोमराइजेशन के लिए एंथैल्पी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसे नोट कर लेते हैं C2H5OH लिक्विड गिव्स CH3OCH3 गैस। इसके लिए हमको डेल्टा एच फाइंड करना है इस रिएक्शन के लिए। इसके लिए डेल्टा एच फाइंड करने के लिए हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन है मोस्टली बॉन्ड एंथैल्पी का है। तो जब किसी मॉलिक्यूल पे बॉन्ड एंथैल्पी का कंसेप्ट यूज करने जाएंगे रिएक्शन के दौरान तो वो मॉलिक्यूल का जो स्टेट होना चाहिए वो गैसियस स्टेट होना चाहिए। तो यहाँ पे ये लिक्विड स्टेट में है तो हम इस लिक्विड स्टेट को गैसियस स्टेट में रिप्रेजेंट करने के लिए एंथैल्पी ऑफ वेपोराइजेशन ऑफ एथेनॉल कंसिडर करेंगे। तो एंथैल्पी ऑफ वेपोराइजेशन ऑफ एथेनॉल C2H5OH लिक्विड गिव्स C2H5OH गैस। हम लोगों ने लिया है C2H5OH लिक्विड, इसको वेपोराइज करेंगे तो मिलेगा C2H5OH वेपर और इसके लिए डेल्टा एच वेपोराइजेशन गिवन है 41 किलो जूल। हम क्या करें कि इस लिक्विड वाले फॉर्म को हटाएं, तो हम इसको हटाने के लिए इसे माइनस कर देते हैं तो माइनस माइनस तो जो हमको रिजल्टेंट मिलेगा वो हो जाएगा C2H5OH वेपर गिव्स CH3OCH3 गैस और इस रिएक्शन का जो एंथैल्पी होगा वह डेल्टा एच माइनस 41 किलो जूल। तो ये है इन्फॉर्मेशन एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन। अब हम इस पे यूज कर सकते हैं एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन, स्पेस क्रिएट करना होगा हमको। तो हम देखो एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन दिस शुड बी इक्वल टू बॉन्ड एंथैल्पी ऑफ बॉन्ड्स प्रेजेंट इन दिस माइनस बॉन्ड एंथैल्पी ऑफ बॉन्ड प्रेजेंट इन द प्रोडक्ट। तो हम इसको लिख सकते हैं डेल एच माइनस 41 शुड बी इक्वल टू, अगर यहाँ पर हम सी एच बॉन्ड देखें तो
पांच सी दोबारा लिखते हैं, हमको हम लोगों के पास इंफॉर्मेशन मिला था C2H5OH वाइपर विच गिव्स CH3O CH3 गैस, और इसके लिए एंथैल्पी जो मिली थी वो डेल्टा एच -41, और हमें फाइंड करना है डेल्टा एच। तो इसमें हम कहेंगे कि डेल्टा एच -41 डेल्टा एच -41 शुड बी इक्वल टू समेशन ऑफ बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट माइनस समेशन ऑफ बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट। अब रिएक्टेंट में अगर बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी देखना होगा तो हम पर इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे। तो स्ट्रक्चर इसका ड्रॉ करते वक्त हमें ये हाइड्रोजन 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 एंड हाइड्रोजन इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे तो C, C, H, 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 H एंड H। अब हम इसमें बॉन्ड्स काउंट करेंगे तो हम बोलेंगे कि डेल्टा H -41 शुड बी इक्वल्स टू, यहाँ पे हमको बॉन्ड्स मिलेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 5 CH बॉन्ड प्लस 1 CC बॉन्ड, 5 CH बॉन्ड, 5 CH बॉन्ड प्लस 1 CC बॉन्ड प्लस 1 OH बॉन्ड माइनस। रिएक्टेंट की बात करें तो हमारे पास रिएक्टेंट्स में है 6 CH बॉन्ड प्लस 2 CO बॉन्ड, 2 CO बॉन्ड, 6 CH बॉन्ड प्लस 2 CO बॉन्ड। अब हम इस पे जब देखेंगे तो हमें मिलेगा कि दिस शुड बी इक्वल्स टू बॉन्ड एंथैल्पी ऑफ CC बॉन्ड प्लस OH बॉन्ड माइनस बॉन्ड एंथैल्पी ऑफ CH बॉन्ड प्लस 2 CO बॉन्ड। अब वैल्यूज देखें हम लोग तो CC बॉन्ड की बॉन्ड एंथैल्पी है यहाँ रख लेंगे, OH बॉन्ड की बॉन्ड एंथैल्पी है उसको यहाँ रख लेंगे, CH बॉन्ड की बॉन्ड एंथैल्पी यहाँ रखेंगे और CO बॉन्ड की बॉन्ड एंथैल्पी 352 यहाँ पुट करेंगे, 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो डेल एच की वैल्यू मिल जाएगी और इस तरह से हम इस क्वेश्चन को कैलकुलेट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन ऑफ HCl प्लस NaOH इज -57। तो हम कह सकते हैं कि HCl से H प्लस मिलेगा और NaOH से OH माइनस मिलेगा और ये दोनों मिलकर के H2O बनाएंगे और इसके लिए डेल्टा H की जो वैल्यू है वह -57 किलो जूल पर मोल है। अब हमें एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन ऑफ H2SO4 एंड NaOH देखने हैं। तो अगर हम H2SO4 लेते हैं और लेते हैं NaOH तो ये बनाएगा Na2SO4 Na2SO4 प्लस 2H2O। तो ये H2SO4 जो 50 ml है और 1 मोलर है ये मिला हम लोगों को 50 mM। H2SO4 लिए हैं और NaOH हम लोग लिए हैं 1 मोलर और 100 ml। तो 100 ml NaOH है हमारे पास और 1 मोलर जो कि मिलेगा 100 mM NaOH। तो अगर H2SO4 से देखें तो 1 मोल ऑफ H2SO4 गिव्स 2H प्लस, 50 mM ऑफ H2SO4 गिव्स 100 mM H प्लस एंड 1 मोल ऑफ NaOH गिव्स 1 मोल OH माइनस 100 mM
ऑफ NOH गिव्स 100 मिलीमोल ऑफ OH माइनस व्हिच कंबाइंड टू ईच अदर एंड फॉर्म H2O। अब देखिए 100 मिलीमोल को अगर हम मोल में चेंज करें तो ये 0.1 मोल हो जाएगा, ये भी 0.1 मोल होगा। तो देखो 1 मोल H प्लस 1 मोल OH माइनस मिलकर के 1 मोल H2O बना रहे हैं, तो एनर्जी रिलीज अब -57 किलो जूल पर मोल। अगर 0.1 मोल H प्लस लिए हैं, 0.1 मोल OH माइनस लिए हैं, तो जो एनर्जी रिलीज होगा वो 5.7 किलो जूल निकलेगा। करेक्ट आंसर इज द सेकेंड। नेक्स्ट, डिटरमाइन एंथैल्पी ऑफ पॉलीमराइजेशन फॉर पर मोल ऑफ 2 ब्यूटाइन। ड्यूरिंग पॉलीमराइजेशन ऑफ पर मोल ऑफ 2 ब्यूटाइन इन ब्यूटाइन C111C ब्रेक डाउन इन टू 1C11C एंड हेयर हाफ ऑफ सिग्मा बॉन्ड इज फॉर्म। देन ड्यूरिंग पॉलीमराइजेशन ऑफ 2 ब्यूटाइन वी कैन से दैट कि बॉन्ड डिसोसिएशन ऑफ 1C111C टेक प्लेस एंड फॉर्मेशन ऑफ 1C11C एंड 1C11C टेक प्लेस। सो वी कैन से दैट एंथैल्पी ऑफ पॉलीमराइजेशन ऑफ 2 ब्यूटाइन ड्यूरिंग एंथैल्पी ऑफ पॉलीमराइजेशन ऑफ 2 ब्यूटाइन डेल एच शुड बी इक्वल्स टू बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी ऑफ C111C माइनस बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी ऑफ C111C प्लस बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी ऑफ C(C)। तो वी कैन से दैट 835 माइनस 610 प्लस 348 एंड वी कैन फाइंड द आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, बाय यूजिंग द फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन बॉन्ड एंथैल्पी ऑफ सीसी बॉन्ड C111C डेल्टा इज नॉट फॉर्मेशन ऑफ बेंजीन लिक्विड एंड डेल्टा इज नॉट फॉर्मेशन ऑफ एसिटिलीन एंथैल्पी ऑफ वेपोराइजेशन ऑफ बेंजीन लिक्विड डिटरमाइंड द रेजोनेंस एनर्जी ऑफ बेंजीन। तो फॉर रेजोनेंस एनर्जी ऑफ बेंजीन, रेजोनेंस एनर्जी ऑफ बेंजीन इज कैलकुलेटेड बाय एक्सपेरिमेंटल एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ बेंजीन माइनस थियोरेटिकल एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ बेंजीन। इन दिस क्वेश्चन दिस वैल्यू इज गिवन विच इज 35 किलो जूल पर मोल। सो फॉर रेजोनेंस एनर्जी ऑफ बेंजीन कैलकुलेट करने के लिए हम लोगों को थियोरेटिकल एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ बेंजीन कैलकुलेट करना होगा। इसके लिए हमें फर्स्ट ऑफ ऑल एक स्ट्रेटेजी तैयार करनी होगी कि हम बेंजीन का फॉर्मेशन करें जो इन्फॉर्मेशन दिया है उसको लेकर के। तो हमारे पास एसिटिलीन का फॉर्मेशन है, बॉन्ड एंथैल्पीड है, तो एसिटिलीन का हम क्या कर लेते हैं कि ट्राइमराइजेशन कर देते हैं। तो एसिटिलीन गैस का जब हम ट्राइमराइजेशन करेंगे तो हमें बेंजीन गैस मिलेगा और इसके लिए हम डेल्टा एच फाइंड करेंगे। तो बेंजीन गैस के लिए डेल्टा एच फाइंड करते वक्त इसका स्ट्रक्चर देखेंगे हम लोग। तो C111C ये H है और ये H, और इसका जब स्ट्रक्चर देखेंगे तो हमारे पास अल्टरनेट ये H H H H एंड H। तो हमको जब डेल्टा एच फाइंड करना होगा तो हम कहेंगे कि डेल्टा एच इक्वल्स टू बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट्स दैट इज 3 × 2 6 CH बॉन्ड प्लस 3 C111C माइनस प्रोडक्ट में देखिए 6 CH बॉन्ड प्लस 3 C(C)++ प्लस 3 C(C)++। तो हम यहाँ से डेल्टा एच
फाइंड कर लेंगे और वो मिलेगा हमको 3C111C माइनस 3C सिंगल बॉन्ड C माइनस 3C डबल बॉन्ड C। ये जो हम डेल्टा एच फाइंड करेंगे इसमें C111C की वैल्यू हम क्वेश्चन नंबर 18 में दिया हुआ था 835 उससे कंसीडर करेंगे, तो हम करेंगे 3 × 835 माइनस सिंगल बॉन्ड के लिए 3 × 348 माइनस डबल बॉन्ड 3 × 610। और इस तरह से हम लोग डेल्टा एच कैलकुलेट करके फाइंड कर लेंगे। अब जब हमें डेल्टा एच मिल जाएगा फिर हम को ये कहेंगे कि हमारे पास 3C2H2 गैस गिब्स C6H6 गैस के लिए डेल्टा एच है जिसको हमने अभी कैलकुलेट किया है, और एंथैल्पी ऑफ वेपोराइजेशन ऑफ बेंजीन दिया है, तो हम कह सकते हैं कि C6H6 लिक्विड गिब्स C6H6 गैस, इसके लिए हमारे पास डेल्टा एच है 35। तो इन दोनों से हम क्या करेंगे, इसको रिमूव कर लेंगे माइनस माइनस, तो हमें मिल जाएगा 3C2H2 गैस गिब्स कैंसिल आउट हो जाएगा, तो C6H6 लिक्विड, और इसके लिए जो डेल्टा एच होगा वो हम लोगों ने जो इसको कैलकुलेट किया है वो कैलकुलेट किया हुआ वैल्यू और माइनस 35। अब ये वैल्यू जो हमें मिल गई तो हम फिर कहेंगे कि डेल्टा एच शुड बी इक्वल टू एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ बेंजीन माइनस 3 × एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ एसिटिलीन दिया हुआ है 227। और ये डेल्टा एच हम लोगों ने कैलकुलेट किया है, इसे जो कि ये वैल्यू हम लोगों ने कैलकुलेट किया था बॉन्ड एंथैल्पी का यूज करके, और फिर इस डेल्टा एच को हम यहाँ पे रख लेंगे जो कैलकुलेट किया डाटा है, और इस तरह से हम लोग फाइंड करेंगे यहाँ पे डेल्टा एफ एच नॉट बेंजीन का, जो कि ये इन्फॉर्मेशन हमें थ्योरेटिकल डेटा बताएगा। जब थ्योरेटिकल फॉर्मेशन पागे तो हम लोगों ने मेंशन किया था कि रेजोनेंस एनर्जी जो होता है एक्सपेरिमेंटल वैल्यू दिया हुआ था बेंजीन का, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन 49 और थ्योरेटिकल जो हम लोगों ने फाइंड किया है वर्क करके और रेजोनेंस एनर्जी फाइंड कर लेंगे, ऐसा से हम लोग करेक्ट आंसर पा जाएंगे सेकेंड ऑप्शन। द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, द एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन ऑफ एनहाइड्रेट CuSO4 एंड हाइड्रेटेड CuSO4 आर -69 एंड +10 किलो जूल पर मोल रिस्पेक्टिवली, डिटरमाइन एंथैल्पी ऑफ हाइड्रेशन ऑफ एनहाइड्रेट CuSO4 इंटू हाइड्रेटेड CuSO4। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन नोट करते हैं CuSO4 और एनहाइड्रेट CuSO4 और हाइड्रेटेड CuSO4 के लिए, और उस एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन के बेसिस पे इसका एंथैल्पी नोट करेंगे और फिर हम कैलकुलेट करेंगे। तो हम एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन ऑफ एनहाइड्रस CuSO4 के लिए जो इक्वेशन नोट करेंगे वो CuSO4 सॉलिड H2O एक्सेस गिब्स CuSO4 एक्वस, और इसके लिए डेल्टा H1 की वैल्यू मानेंगे -69 किलो जूल पर मोल। नेक्स्ट, एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन ऑफ हाइड्रेटेड CuSO4 के लिए हम इक्वेशन नोट करेंगे H2O एक्सेस अमाउंट में लेंगे और ये होगा CuSO4 एक्वस, और डेल्टा H2 की जो वैल्यू होगी वह है +10 किलो जूल पर मोल, और हमें फाइंड करना है एंथैल्पी ऑफ हाइड्रेशन। तो एंथैल्पी ऑफ हाइड्रेशन के लिए हम एनहाइड्रस CuSO4 लेंगे और इसे चेंज करेंगे हाइड्रेटेड CuSO4 में, तो रिक्वायर्ड वैल्यू ऑफ वाटर
दे देंगे इसको और हम कहेंगे कि यही हमें फाइंड करना है. तो ये इसको हम कहेंगे इक्वेशन नंबर वन, दिस इज द इक्वेशन नंबर टू एंड दिस इज द इक्वेशन नंबर थ्री, जिसके लिए हमको डेल्टा एच क्या करना है, फाइंड. तो इक्वेशन नंबर थर्ड अगर हम फाइंड करना चाहेंगे तो इक्वेशन नंबर थर्ड शुड बी इक्वल टू इक्वेशन नंबर वन माइनस इक्वेशन नंबर सेकेंड, क्योंकि हमको CuSO4 रिएक्टेंट की तरफ चाहिए और CuSO4.5H2O प्रोडक्ट के साइड में चाहिए. तो हम कहेंगे कि डेल्टा एच हाइड्रेशन जो है वह मिलेगा फर्स्ट माइनस माइनस 69 माइनस सेकेंड की वैल्यू है 10, तो माइनस 79 किलो जूल पर मोल. करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका फर्स्ट. देन नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21. इन द रिएक्शन वाई गिव्स जेड डेलस दिया है, जेड गिव्स एक्स इसके लिए भी डेलस दिया है, और हमको एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन एक्स वाई और जेड का इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करना है. तो जैसे हम फर्स्ट कहते हैं वाई गिव्स जेड, इसके लिए जो डेल्टा एच की वैल्यू 100 है, इसे हम कह सकते हैं कि इट शुड बी इक्वल्स टू एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ जेड माइनस एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ वाई, क्योंकि हम कहते हैं कि अगर एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन दिया हो तो एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ प्रोडक्ट माने एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ रिएक्टेंट लिखते हैं. नेक्स्ट इक्वेशन जो दिया हुआ जेड गिव्स एक्स, और इसके लिए डेल्टा एच की वैल्यू दिया है माइनस 80. तो इसको जब नोट करना होगा तो प्रोडक्ट हमारे पास है डेल एफ एच ऑफ एक्स माइनस डेल एफ एच ऑफ जेड. तो ये हमारे पास दो इक्वेशन मिल गए और इन दो इक्वेशन के बेसिस पे हम एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ जेड वाई और एक्स कंपेयर करेंगे. तो अगर इक्वेशन वन देखें तो हम कहेंगे कि एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ जेड इज 100 टाइम्स ग्रेटर देन एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ वाई. और इक्वेशन टू की अगर बात करें तो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ एक्स 80 टाइम्स लेस देन एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ जेड, इट मीन्स एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन सबसे ज़्यादा जेड का होगा और सबसे कम होगा वाई का. तो ऑप्शन नंबर वन करेक्ट आंसर होगा. नेक्स्ट क्वेश्चन, इफ रेडियस ऑफ Mg2+ एंड रेडियस ऑफ सल्फाइड आयन आर दिस एंड दिस रिस्पेक्टिवली देन कैलकुलेट कोऑर्डिनेशन नंबर ऑफ द केटायन. तो जब हमको कोऑर्डिनेशन नंबर केटायन का फाइंड करना हो और रेडियस के दिया हो केटायन और एनायन का, तो हम कंसेप्ट यूज करेंगे आयनिक रेडियस रेशियो. तो रेडियस आयनिक रेडियस रेशियो रेडियस ऑफ केटायन फाइंड करेंगे 0.56 और एनायन का रेडियस लेंगे 1.84. और जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये हमें मिलेगा, कैलकुलेट करेंगे तो इसका रेंज आएगा हमको टेट्राहेड्रल वाइड के आसपास. टेट्राहेड्रल वाइड के लिए जो ये रेंज मिलेगा हमें वो मिलेगा 0.225 to 0.414. तो इस रेंज में जो वाइड बनेगा वो टेट्राहेड्रल वाइड होगा और टेट्राहेड्रल वाइड के लिए जो कोऑर्डिनेशन नंबर मिलेगा वो क्या होगा, फर्स्ट. तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा वो 4. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23. इफ ए इज एज लेंथ ऑफ क्यूबिक यूनिट सेल देन नेक्स्ट नियरेस्ट नेबर डिस्टेंस इन BCC यूनिट सेल. तो हम BCC यूनिट सेल की अगर बात करें तो BCC यूनिट सेल में जो एटम्स होंगे वो कॉर्नर पे लाई करेंगे क्यूब के और क्यूब के बॉडी सेंटर पे लाई करेंगे. तो फर्स्ट नियरेस्ट जो डिस्टेंस मिलेगा वो ये होगा. इसकी वैल्यू अगर हम एज लेंथ ए दिया हुआ है तो ये
बॉडी डायगोनल का हाफ दैट इज रूट थ्री ए बाई टू होगा। और इसके बाद अगर नेक्स्ट नियरेस्ट देखेंगे तो नेक्स्ट नियरेस्ट डिस्टेंस जो होगा वो एज मिल जाना चाहिए। तो नेक्स्ट नियरेस्ट डिस्टेंस बी सी सी में हमको एज दिखेगा और इसके लिए करेक्ट आंसर जो होगा वो टू। देन क्वेश्चन नंबर 24, द मेजर डेंसिटी ऑफ ए जी आई 6.94 ग्राम पर सी सी एंड थ्योरेटिकल डेंसिटी ऑफ ए जी आई 5.67 ग्राम पर सी सी, दिस डाटा इंडिकेट द सॉलिड ए जी आई है। तो डेटा से देखो तो मेजर डेंसिटी की जो वैल्यू है वो थ्योरेटिकल से अधिक है, यानी कि इसमें जो डिफेक्ट है उसके कारण डेंसिटी बढ़ रहा है। डिफेक्ट के कारण डेंसिटी अगर बढ़ रहा है मतलब उस सॉलिड में एक्स्ट्रा मास ऐड हुआ है। शॉटकी डिफेक्ट के कारण डेंसिटी घटता है, फ्रेंकल डिफेक्ट में डेंसिटी एज इट रहता है, मेटल एक्सेस डिफेक्ट एनायन वैकेंसी क्रिएट हो रहा है, इट मीन्स डेंसिटी यहाँ भी घटेगा। तो इसके लिए करेक्ट आंसर होगा इंटरस्टिशियल इम्प्यूरिटी, क्योंकि इंटरस्टिशियल इम्प्यूरिटी वाली डिफेक्ट अगर है तो सॉलिड जो आयनिक सॉलिड ए जी आई है उसके इंटरस्टिशियल साइट में कुछ एक्स्ट्रा इम्प्यूरिटी ट्रैप्ड की गई हैं, तो इससे मास बढ़ जाएगा, डेंसिटी बढ़ जाएगा। तो इसके लिए करेक्ट आंसर होगा थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25, विच ऑफ द फॉलोइंग इज मोस्ट एसिमेट्रिक क्रिस्टल। तो मोस्ट एसिमेट्रिक क्रिस्टल के लिए ए नॉट इक्वल्स टू बी नॉट इक्वल्स टू सी एंड अल्फा नॉट इक्वल्स टू बीटा नॉट इक्वल्स टू गामा विच इज नॉट इक्वल्स टू 90 डिग्री। तो यह कंडीशन हमको है जो मिलेगा वो ट्राइक्लिनिक सिस्टम में मिलेगा। तो हम कह सकते हैं कि इसके लिए करेक्ट आंसर होगा फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26, सिलिकॉन कार्बाइड इज एग्जांपल ऑफ। तो सिलिकॉन कार्बाइड देखो अगर आयनिक सॉलिड के एग्जांपल देखें तो केटायन और एनायन होने चाहिए। मेटेलिक सॉलिड के एग्जांपल देखोगे तो आपको मेटल्स में मिलेगा। तो सिलिकॉन कार्बाइड SiC ये दो के बीच में से कोई एक हो सकता है, आइदर मॉलिकुलर सॉलिड और कोवलेंट सॉलिड। तो कोवलेंट सॉलिड या नेटवर्क सॉलिड में एटम्स आपस में कोवलेंट बॉन्ड द्वारा मिल करके जॉइंट स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं। ये इसका करेक्टर दिख रहा है, इसलिए इसमें जो करेक्ट आंसर होगा वो कोवलेंट सॉलिड ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27, फार्मूला ऑफ निकल ऑक्साइड विथ मेटल डिफिशेंसी डिफेक्ट इन इट्स क्रिस्टल इज। तो हमको निकल ऑक्साइड का फार्मूला मिला है, फ्रैक्शन हटा दें तो इसे हम लोग लिख सकते हैं इस वे में, द क्रिस्टल कंटेन Ni2+ एंड Ni3+। इसके पास जो निकल है वह Ni2+ के भी फॉर्म में है और Ni3+ के भी फॉर्म में है। द फ्रैक्शन ऑफ Ni निकल एग्जिस्ट एज Ni2+ आयन इन द क्रिस्टल। तो अगर हम कहें कि इसके एक्स आयन्स हैं तो Ni3+ के जो आयन्स होंगे वह 98 माइनस एक्स आयन्स। और हमें चाहिए फ्रैक्शन फ्रैक्शन ऑफ Ni2+ दैट इज एक्स बाई 98। तो ये हमारा आंसर होगा। तो हमको फ्रैक्शन ऑफ Ni2+ फाइंड करने के लिए एक्स की वैल्यू फाइंड करनी होगी। ऑक्सीडेशन नंबर का कंसेप्ट यूज करते हैं, हम कहें कि एक्स इंटू प्लस टू प्लस 98 माइनस एक्स इंटू प्लस 3 प्लस ऑक्सीजन के लिए देखते हैं 100 इंटू माइनस 2 शुड बी इक्वल टू 0। तो हमें इक्वेशन मिलेगा 2x प्लस 294 माइनस 3x माइनस 200 इक्वल टू 0। इसे सॉल्व करके हम यहाँ से x फाइंड कर लेंगे, उसको वहाँ पे रखेंगे और करेक्ट आंसर मिल जाएगा हमको ऑप्शन नंबर 1। देन नेक्स्ट क्वेश्चन, अ मेटेलिक एलिमेंट हैज क्यूबिक लैटिस।
क्यूबिक लैटिस है, इच एज ऑफ द यूनिट्स, इच एज ऑफ द यूनिट सेल इज 2 एंगस्ट्रॉम, द डेंसिटी ऑफ द मेटल इज दिस, द यूनिट सेल इन 200 ग्राम ऑफ मेटल। तो हमें फाइंड करना है 200 ग्राम मेटल में नंबर ऑफ यूनिट सेल। तो हम पहले 1 यूनिट सेल का वॉल्यूम फाइंड कर लेते हैं और 200 ग्राम मेटल का वॉल्यूम फाइंड कर लेते हैं, फिर हमें मिल जाएगा। तो हम फर्स्ट ऑफ ऑल कैलकुलेट करते हैं वॉल्यूम ऑफ 1 क्यूबिक यूनिट सेल, जो कि मिलेगा ए क्यू के फॉर्म में, या डेंसिटी गिवन है ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में। तो हमको ये जो वॉल्यूम फाइंड करना होगा वो भी सेंटीमीटर के ही टर्म में चाहिए। तो 2 एंगस्ट्रॉम है, उसको सेंटीमीटर में करने के लिए 10^-8 से मल्टीप्लाई करेंगे और ये वॉल्यूम ऑफ 1 यूनिट सेल मिल जाएगा 2 × 10^-8 का क्यूब, और वो सेंटीमीटर क्यूब में। अब हम फाइंड करेंगे वॉल्यूम ऑफ मेटल। तो वॉल्यूम ऑफ मेटल, डेंसिटी है, मास है, तो मास बाय डेंसिटी 2.5। वॉल्यूम ऑफ 1 मेटल, मास ऑफ द मेटल 200 ग्राम बाय डेंसिटी ऑफ द मेटल 2.5। तो ये मिल जाएगा हमको सेंटीमीटर क्यूब में वॉल्यूम ऑफ द मेटल। अब हम इस मेटल के सैंपल में नंबर ऑफ यूनिट सेल फाइंड करें। तो नंबर ऑफ यूनिट सेल इक्वल्स टू वॉल्यूम ऑफ मेटल, वॉल्यूम ऑफ मेटल बाय वॉल्यूम ऑफ यूनिट सेल, और वैल्यू रख देंगे 200 बाय 2.5 इंटू 2 का क्यूब मिलेगा 8 एंड 10^-24। इसे हम सॉल्व करेंगे और हमें आंसर मिल जाएगा नंबर ऑफ यूनिट सेल, ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 29। ए बी क्रिस्टलाइज इन जिंक ब्रांड स्ट्रक्चर, बी माइनस आयन एट लैटिस पॉइंट, व्हाट फ्रैक्शन ऑफ टेट्राहेड्रल बार्स आर ऑक्युपाइड बाय ए प्लस। अगर जिंक ब्रांड स्ट्रक्चर है तो बी माइनस ऑल लैटिस पॉइंट को ऑक्युपाइड किया हुआ है, दैट इज FCC पोजीशन पे बी माइनस है, और जो ए प्लस है वो अल्टरनेट टेट्राहेड्रल वाइड पे होना चाहिए। तो अगर अल्टरनेट टेट्राहेड्रल वाइड पे ए प्लस है, इट मीन्स जितने टेट्राहेड्रल वाइड होंगे उसका 50% वाइड ए प्लस ऑक्युपाई करेगा और 50% वाइड वैकेंट रहेंगे। तो ऑक्युपाइड परसेंटेज पूछा है तो क्या मिलेगा आंसर इसका, सेकंड। नेक्स्ट, अ कंपाउंड इज फॉर्म बाई केटायन ए एंड एनायन बी, द एनायन फॉर्म्स SCP लैटिस। तो जो एनायन बी है ये रखा हुआ है HCP लैटिस, एंड केटायन ऑक्युपाई 75% ऑफ ऑक्टाहेड्रल वाइड, और केटायन जो है वो 75% ऑफ ऑक्टाहेड्रल वाइड रखा है। फार्मूला फाइंड करना है, फार्मूला के लिए हम फर्स्ट ऑफ ऑल नंबर ऑफ बी माइनस पर यूनिट सेल फाइंड करेंगे। तो SCP में जो बी लैटिस पॉइंट्स पर यूनिट सेल मिलेंगे वो होते हैं 6, तो ऑक्टाहेड्रल वाइड्स टोटल टोटल नंबर ऑफ ऑक्टाहेड्रल वायर्स मिलेंगे हमको 12। तो जेड ए प्लस पर यूनिट सेल 75% ऑफ द 12, जेड ए प्लस पर यूनिट सेल शुड बी इक्वल टू 75% ऑफ ऑक्टाहेड्रल वायर, दैट इज 12। तो हम कहेंगे 12 × 75/100, इट शुड बी इक्वल टू 25 × 3 = 4 = 3 = 9। फार्मूला ऑफ द कंपाउंड AB
इज 9:6, तो आप 9:6 दैट इज A3B2, A3B2 फर्स्ट ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, अ सॉलिड ए बी हैव NaCl स्ट्रक्चर, इफ रेडियस ऑफ कैटायन इज दिस, कैलकुलेट द मैक्सिमम पॉसिबल रेडियस ऑफ द एनायन. तो NaCl क्रिस्टल के इक्विवेलेंट अगर ए बी है तो जो ए प्लस है वो होगा इन ऑक्टाहाइड्रल वाइड, और ऑक्टाहाइड्रल वाइड के लिए हम कहेंगे कि आर ए प्लस बाई आर बी माइनस शुड बी इक्वल टू 0.414 to 0.732. अब अगर हम बी को मैक्सिमम कहना चाहेंगे तो ये वैल्यू बढ़ेगी, तो ये टोटल वैल्यू को कम होना चाहिए, यानी कि हम आर जो केटायन का रेडियस है उसको रखते हैं अभी आर ए प्लस बाई आर बी माइनस, अगर इसको मैक्स फाइंड करना है तो ये वैल्यू होना चाहिए 0.414. तो हम कह सकते हैं कि आर बी माइनस मैक्स शुड बी इक्वल टू आर ए प्लस की वैल्यू 170 बाई 0.414, और मैक्सिमम वैल्यू हम फाइंड कर लेंगे, इस तरह से करेक्ट आंसर मिल जाएगा हमें. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 32, द मेटल हैज FCC लैटिस एज लेंथ ऑफ द यूनिट सेल, एफ गिवेन है, डेंसिटी ऑफ द मेटल गिवेन है, मॉलिकुलर मास चाहिए. तो FCC लैटिस का मतलब हो गया कि जेड की वैल्यू 4 होगा, एज लेंथ हमें है और डेंसिटी सेंटीमीटर में है, तो एज लेंथ को हम 404 जो पिकोमीटर है इसको कन्वर्ट कर देते हैं हम लोग 404 पिकोमीटर को हम चेंज करेंगे सेंटीमीटर में, तो 404 इंटू 10^-10 सेंटीमीटर. डेंसिटी गिवन है मेटल का 2.72 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर. एटॉमिक मास को हम ए में रिप्रेजेंट कर लेते हैं, एटॉमिक वेट ऑफ द मेटल, तो हमें फार्मूला यूज करना होगा WD इक्वल्स टू, डेंसिटी के लिए हमारे पास फार्मूला है D इक्वल्स टू जेड इंटू एटॉमिक वेट बाय AQ इंटू NA. ये वैल्यू ग्राम में लेंगे तो वैल्यू जेड 4 पुट कर लेंगे, एटॉमिक वेट फाइंड करना है हमको, डेंसिटी दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, NA एवोगैड्रो नंबर है, इसकी वैल्यू 6×10^24 लिख लेंगे, नहीं सॉरी NA की वैल्यू होगी, NA एवोगैड्रो नंबर है, इसकी वैल्यू 6.022×10^23 रख लेंगे, और इस तरह से हम क्वेश्चन को सॉल्व करके एटमिक वेट फाइंड कर लेंगे. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, इन द फ्लोराइड स्ट्रक्चर द कोऑर्डिनेशन नंबर ऑफ कैटायन एंड एनायन. फ्लोराइड स्ट्रक्चर जो है वो CaF2 का होता है, जहाँ पे ये FCC रहेगा और ये एनायन जो है वो टेट्राहेड्रल वाइड पे होगा. टेट्राहेड्रल वाइड पे है इसका मतलब इसका कोऑर्डिनेशन नंबर हो जाएगा 4. जब भी हमको आयनिक कंपाउंड में कोऑर्डिनेशन नंबर फाइंड करना हो, फर्स्ट ऑफ ऑल हम वाइड देखें और देखें कि उस वाइड को केटायन ऑक्यूपाई किया है या एनायन. अगर केटायन ऑक्यूपाई किया तो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर वाइड से देख सकते हैं, टेट्राहेड्रल है 4, ऑक्टाहेड्रल है 6 एंड सो ऑन, इस तरह से चेक कर लेंगे. तो यहाँ पे ये टेट्राहेड्रल वाइड में है तो कोऑर्डिनेशन नंबर इसका 4 हो गया, और इसका कोऑर्डिनेशन नंबर फाइंड करने के लिए इसके जस्ट डबल होने चाहिए, तो ये वैल्यू हो जाएगी 8, तो आंसर मिलेगा हमको 2. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 34, द रेडियस ऑफ Na+NaCl- आर दिस एंड दिस, द एज लेंथ ऑफ NaCl यूनिट सेल. NaCl यूनिट सेल की अगर हम बात करें तो एक एज को कंसिडर करें तो कॉर्नर पे हमको मिल जाएगा Cl-, इस कॉर्नर पे मिल जाएगा Cl-, ये पूरी वैल्यू एज लेंथ ऑफ द यूनिट सेल है. तो यहाँ पे ऑक्टाहेड्रल वाइड होगा जो ऑक्यूपाई किया गया होगा Na+ के कारण, तो हम कह सकते हैं कि ये जो वैल्यू है A/2 इट शुड बी आल्सो इक्वल टू रेडियस ऑफ Na+ प्लस रेडियस ऑफ Cl-, तो हम A इक्वल टू बोल सकते हैं 2 रेडियस ऑफ Na+ प्लस रेडियस ऑफ Cl
माइनस। अब एन ए प्लस और सी एल माइनस की वैल्यू रखेंगे, 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, आंसर मिल जाएगा हम लोगों को। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 35, द नंबर ऑफ कार्बन एटम पर यूनिट सेल ऑफ द डायमंड। तो डायमंड डायमंड को हम कहेंगे कि इसका स्ट्रक्चर जिंक सल्फाइड की तरह होता है, जिसमें जेडन आयन भी कार्बन एटम ही ऑक्यूपाई करता है और सल्फाइड का भी पोजीशन कार्बन एटम ही ऑक्यूपाई करता है। जेडन आयन अल्टरनेट टेट्राहेड्रल वाइट पे होते हैं और सल्फाइड आयन जो होता है वो FCC पे होता है। तो FCC पे अगर सल्फाइड आयन है तो पर यूनिट सेल ये 4 होगा, टेट्राहेड्रल वाइट टोटल 8 होंगे, अल्टरनेट पे है तो आधा पे होगा तो ये भी 4 होगा, और दोनों पोजिशन कार्बन एटम के द्वारा ऑक्यूपाई किया गया है, तो जो आंसर मिलेगा वो हमको 8 मिलेगा पर यूनिट सेल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, विच ऑफ द फॉलोइंग कंपाउंड शो बोथ फ्रैंकल एंड शॉटकी डिफेक्ट। ये इन्फॉर्मेटिव क्वेश्चन है, AGBR फ्रैंकल और शॉटकी दोनों डिफेक्ट रखेगा, जबकि फ्रैंकल डिफेक्ट AGCL शो करेगा और एल्कली मेटल का हैलाइड जो है वह शॉटकी डिफेक्ट शो करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 37, इफ NaCl इज डोप्ड बाई 10⁻⁴ मोल परसेंट ऑफ SrCl2, कंसनट्रेशन ऑफ केटायन वैकेंसी विल बी। तो जैसे NaCl का अगर स्ट्रक्चर को देखें तो हम कहेंगे कि जैसे टू लाइन में ही रिप्रेजेंट करें, तो हम इस तरह से NaCl का स्ट्रक्चर बनाएंगे जिसमें ये Na प्लस Cl माइनस, Na प्लस Cl माइनस, Na प्लस, इस तरह से अरेंजमेंट होगा Na प्लस Cl माइनस एंड Na प्लस। अगर इसको हम SrCl2 से डोप करते हैं तो स्ट्रॉन्शियम आयन जब जाएगा तो किसी एक Na प्लस के पोजीशन को स्ट्रॉन्शियम आयन ऑक्यूपाई करेगा और चार्ज बैलेंस करने के चक्कर में एक NaCl को रिप्लेस करेगा। तो हम कह सकते हैं कि ड्यूरिंग डोपिंग ऑफ SrCl2 इन NaCl, वन स्ट्रॉन्शियम आयन क्रिएट वन केटायन वैकेंसी। तो जितना स्ट्रॉन्शियम आयन ऐड किया जाएगा उतने ही केटायन वैकेंसी क्रिएट होंगे। ऐड क्या कर रहे हैं हम, तो 100 मोल जब NaCl लिए हैं तो हम 100 मोल NaCl, इन 100 मोल NaCl 10 टू द पावर माइनस 4 मोल SrCl2 एडेड। हमको पर मोल देखना है तो हम कह सकते हैं कि इन 1 मोल NaCl 10 टू द पावर माइनस 6 मोल SrCl2 एडेड। इट मीन्स नंबर ऑफ केटायन वैकेंसी क्रिएटेड इक्वल्स टू 10 टू द पावर माइनस 6 पर मोल। क्यों? क्योंकि एक मोल NaCl में हम 10 पर माइनस 6 मोल अगर SrCl2 ऐड कर रहे हैं और एक एस पे 2 प्लस आयन एक के टैन वैकेंसी क्रिएट करेगा, तो जितना ऐड करेंगे उतना ही के टैन वैकेंसी क्रिएट होगा। तो ये हमारे पास नंबर है, ये मोल के टर्म में और ऑप्शन दिया हमको नंबर के टर्म में, तो ये 10 पर माइनस 6 इंटू एवोगाड्रो नंबर हो जाएगा पर मोल ऑफ द NaCl। इसको सॉल्व करेंगे तो हमें करेक्ट आंसर मिल जाएगा, तो उसे हम सॉल्व करेंगे और हमें करेक्ट आंसर मिलेगा 3। नाउ वी शुड प्रोसीड द क्वेश्चन नंबर 38। एलिमेंट्री रिवर्सिबल रिएक्शन है, इसके लिए हमको रेट ऑफ अपीयरेंस ऑफ NH3 फाइंड करना है। मीन्स हमको फाइंड करना है रेट ऑफ अपीयरेंस ऑफ NH3। तो अगर हम रेट के रिस्पेक्ट में, ये हमें फाइंड करना है रेट ऑफ अपीयरेंस ऑफ NH3। अगर इस पर हम रेट लाइक इक्वेशन अप्लाई करें तो हम कहेंगे कि रेट ऑफ द रिएक्शन शुड बी इक्वल टू 1/2, अपीयरेंस तो प्लस होगा, डी NH3/dt। तो हमको रेट ऑफ अपीयरेंस ऑफ NH3 जो है वो 2 times रेट ऑफ रिएक्शंस के मिलेगा। तो हमें रेट ऑफ रिएक्शन फाइंड करने होंगे, क्योंकि रिएक्शन रिवर्सिबल रिएक्शन है तो रेट ऑफ रिएक्शन R इक्वल्स टू RF माइनस RB। तो RF की वैल्यू फाइंड करते हैं, RF के लिए रिएक्टेंट रेट कांस्टेंट K1 रिएक्टेंट N2 एंड
एच टू टू डी पावर क्यू माइनस आर बी के लिए रेट कॉन्स्टेंट के टू एंड रिएक्टेंट एन एस थ्री का स्क्वायर। अब हमें फाइंड करना था रेट ऑफ अपियरेंस ऑफ अमोनिया, तो रेट ऑफ अपियरेंस ऑफ अमोनिया फाइंड करने के लिए हम 2 इंटू आर, जिसे 2 से मल्टीप्लाई करेंगे और इस तरह से जो करेक्ट आंसर होगा वो 4। तो करेक्ट आंसर मिला क्वेश्चन नंबर 38 का 4। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 39 इज अ गैसियस हाइपोथेटिकल रिएक्शन विच इज कैरिड आउट इन क्लोज्ड वेसल, कंसंट्रेशन ऑफ बी इज फाउंड टू इंक्रीज बाय दिस इन 10 सेकेंड, द रेट ऑफ अपियरेंस ऑफ बी। रेट ऑफ अपियरेंस ऑफ बी मीन्स हमको चाहिए चेंज इन कंसंट्रेशन ऑफ बी इन गिवन टाइम इंटरवल। तो रेट ऑफ अपियरेंस ऑफ बी मीन्स डी बी बाई डी टी कैलकुलेट करना है, जो कि मिलेगा चेंज इन कंसंट्रेशन ऑफ बी 5 × 10⁻³ मोल पर लीटर इन 10 सेकेंड मीन्स बाई 10। तो ये मिल जाएगा हमको 5 × 10⁻⁴ मोल पर लीटर पर सेकेंड, मोल पर लीटर पर सेकेंड। तो करेक्ट आंसर होगा इसके लिए फर्स्ट, 5 × 10⁻⁴ मोल पर लीटर पर सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 39 हो गया 40। अब फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन हैज रेट कांस्टेंट, तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन मीन्स एन की वैल्यू दिया हुआ है और हमें गिवन है रेट कांस्टेंट 2.303 × 10⁻³ सेकेंड इनवर्स, द टाइम रिक्वायर्ड फॉर 80 ग्राम ऑफ दिस रिएक्टेंट टू रिड्यूस 20 ग्राम। तो जो इनिशियल अमाउंट 80 ग्राम है, फाइनल अमाउंट 20 ग्राम है, अगर ये 2 के मल्टीपल में है तो इसको हम ऐसे भी फाइंड कर सकते हैं कि एन टी इक्वस टू एन नॉट 1/2 to the power नंबर ऑफ हाफ लाइफ। ये कंसेप्ट जब भी हम यूज करेंगे एक बात का ध्यान रखेंगे कि जो एन टी और एन नॉट का रेशियो है वो 1/2 का मल्टीपल होना चाहिए। यहाँ पे दिख रहा था ये 80 ग्राम एन नॉट है और एन टी 20 ग्राम है, 1/2 का मल्टीपल हो सकता है, तो इसको हम इस पर रख करके ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। हम कहेंगे कि एन टी अमाउंट लेफ्ट, एन नॉट अमाउंट टेकन, 1/2 to the power n। तो ये 20/80 इक्व टू 1/2 to the power n। तो यहाँ से हम n की वैल्यू फाइंड कर लेंगे और वह n की वैल्यू होगी 1/4, इसे कैंसिल करेंगे तो ये मिलेगा हमको 1/4 और 1/4 जो होगा वह 1/2 का स्क्वायर, तो n की वैल्यू मिल गई 2। जब n की वैल्यू 2 मिल गई तो n इक्वस टू टोटल टाइम बाई टी हाफ विच शुड बी इक्वस टू 2, या टोटल टाइम हमें फाइंड करना है और टी हाफ 0.693 बाई रेट कॉन्स्टेंट, रेट कॉन्स्टेंट दिया था 2.303 × 10⁻³ विच शुड बी इक्वस टू 2, और इसको सॉल्व करके हम टी की वैल्यू फाइंड करेंगे और टी की करेक्ट आंसर होगा 602 सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 41, फॉर अ रिएक्शन एक्टिवेशन एनर्जी एंड द रेट कांस्टेंट एट गिवन टेम्परेचर इज गिवन, द रेट कांस्टेंट एट दिस, रेट कांस्टेंट टेम्परेचर और एक्टिवेशन एनर्जी में हम जो रिलेशन पाते हैं वो आर्हेनियस इक्वेशन से पाते हैं। तो अगर एक्टिवेशन एनर्जी की वैल्यू 0 हो या टेम्परेचर की वैल्यू बहुत ज़्यादा हो, इन दोनों केस में अगर एक्टिवेशन एनर्जी 0 हो या टेम्परेचर वेरी वेरी हाई हो, जिसको हम इनफाइनाइट कह रहे हैं, इनफाइनाइट कहने का मतलब कि वह टेम्परेचर जिस पर रिएक्टेंट स्टेबल ना हो, अपनी आइडेंटिटी खो दे, तो उसको हम कहेंगे वेरी हाई टेम्परेचर पर रखें। तो आइदर एट वेरी हाई टेम्परेचर दैट इज इनफाइनाइट टेम्परेचर, और व्हेन एक्टिवेशन एनर्जी इक्वल टू 0, जो रेट कॉन्स्टेंट है वो इनडिपेंडेंट ऑन टेम्परेचर, इनडिपेंडेंट ऑन टेम्परेचर। तो हम टेम्परेचर 500 केल्विन में रखें या टेम्परेचर 1000 केल्विन में रखें, दोनों केस में रेट कॉन्स्टेंट की वैल्यू 3.2 × 10⁶ ही मिलेगी, क्योंकि इस रिएक्शन में ईए की वैल्यू क्या थी 0। अगर ईए की वैल्यू 0 ना करके वेरी वेरी हाई टेम्परेचर का देता तब भी रेट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर पर डिपेंड नहीं करेगा। तो हमें दो बातें दिमाग में रखनी होंगी कि अगर किसी केमिकल रिएक्शन का एक्टिवेशन एनर्जी 0 हो या यदि किसी केमिकल रिएक्शन को
वेरी वेरी हाई टेम्परेचर पर रख रहे हैं, जैसे हम टेम्परेचर इन्फाइनाइट बोलें, या वह टेम्परेचर जिस पर रिएक्टेंट अपनी आइडेंटिटी खो दे, तो इन दोनों केस में जो उस रिएक्शन का रेट कांस्टेंट होगा वह टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 42, द रेट कांस्टेंट ऑफ द रिएक्शन इज डिस्क्राइब बाय द इक्वेशन, द एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन फॉर दिस रिएक्शन। तो जो इक्वेशन है वो आर्हेनियस इक्वेशन का लॉग फॉर्म का इक्वेशन है, इसे हम एल एन के इक्वेशन लिख सकते हैं, एल एन ए माइनस ई ए बाई आर टी। इसको जब हम इस इक्वेशन से कंपेयर करेंगे तो हम पाएंगे कि ई ए बाई आर शुड बी इक्वल टू 1.25 × 10⁴। अब ई ए की वैल्यू हम यहाँ पे यूनिट चेक करेंगे और उसके अकॉर्डिंग आर की वैल्यू को पुट करेंगे। ई ए की वैल्यू यहाँ पे कैलोरी में है तो आर की वैल्यू 2 हो जानी चाहिए, और फिर हम फाइंड करेंगे ई ए इक्वल टू 1.25 × 10⁴ × 2, और जो आंसर मिलेगा हमको कैलोरी पर मोल में, और इस तरह से जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो 2.5, दैट इज फोर्थ ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 43, द एडिशन ऑफ कैटलिस्ट ड्यूरिंग अ केमिकल रिएक्शन अल्टर्स विच ऑफ द फॉलोइंग क्वांटिटी। कैटलिस्ट इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को चेंज नहीं करता है, अगर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को चेंज नहीं करता तो गिब्स फ्री एनर्जी चेंज नहीं कर सकता, एंथैल्पी और एंट्रोपी चेंज नहीं कर सकता। तो कैटलिस्ट को ऐड करने से एक्टिवेशन एनर्जी चेंज होगा जिससे रेट कांस्टेंट चेंज होता है। तो हमें दिमाग रखना चाहिए कि अगर हम किसी केमिकल रिएक्शन में कैटलिस्ट ऐड कर रहे हैं तो वह एक्टिवेशन एनर्जी को चेंज करेगा और उस कारण से रेट कांस्टेंट ऑफ रिएक्शन चेंज हो सकता है। बाकी इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, इक्विलिब्रियम स्टेट, गिब्स फ्री एनर्जी, एक्टिवेशन एनर्जी, गिब्स फ्री एनर्जी, एंथैल्पी और एंट्रोपी चेंज नहीं होगा। तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा वो 4। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 44, रेट कांस्टेंट ऑफ फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन इसके, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन हो गया फर्स्ट, रेट कांस्टेंट के है, टाइम रिक्वायर्ड फॉर 90% कंप्लीशन ऑफ द रिएक्शन। तो हमें बेटा टाइम फाइंड करना है, तो टी इक्वस टू 2.303 बाई के लॉग, स्टार्टिंग का अमाउंट हम 100 ले लें और 90% कंप्लीशन मीन्स 100 − 90, दैट इज T इक्वल टू 2.303 बाई के लॉग 100/10। तो ये लॉग 10 हो जाएगा, लॉग 10 की वैल्यू 1 होगी, तो T इक्वल टू 2.303 बाई के, दैट इज करेक्ट आंसर इज द सेकेंड आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 45, फाइंड आउट ऑर्डर ऑफ रिएक्शन इफ हाफ लाइफ ऑफ ए इज इंडिपेंडेंट ऑन इनिशियल कंसंट्रेशन। हाफ लाइफ ऑफ ए इज इंडिपेंडेंट ऑन इनिशियल कंसंट्रेशन ऑफ ए, इट मीन्स इसके लिए ऑर्डर हो जाएगा 1। हाफ लाइफ ऑफ बी इनके लिनियरली, यहाँ पे हाफ लाइफ जो है कंसंट्रेशन का डायरेक्टली है, ये कब होता है जब 0 ऑर्डर का रिएक्शन हो। तो ओवर ऑर्डर ऑफ रिएक्शन आप कहोगे तो के आर इक्वल्स टू के, ए के रिस्पेक्ट में ऑर्डर हो गया 1 और बी के रिस्पेक्ट में ऑर्डर है 0। तो ओवरऑल ऑर्डर जो मिलेगा रिएक्शन का वो 1 + 0 विच इज इक्वल टू 1। तो यहाँ पे हमको देखना था कि हाफ लाइफ और कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट जो इनिशियल अमाउंट है उस पर कैसे रिलेशन होता है। तो हमें याद रखना चाहिए कि फर्स्ट ऑर्डर के लिए इनिशियल अमाउंट ऑफ रिएक्टेंट पे हाफ लाइफ डिपेंड नहीं करता, और 0 ऑर्डर के लिए हाफ लाइफ इनिशियल अमाउंट ऑफ रिएक्टेंट का डायरेक्टली होता है, और इस तरह से इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर 46, द रेट ऑफ फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन 1 दिया है, इज दिस, तो हम कह दें कि R1 गिवन है हमें 0.04 मोल पर लीटर पर सेकेंड, जब टाइम की वैल्यू है T1 10 सेकेंड, और R2 गिवन है 0.03
मोल पर लीटर पर सेकेंड जब टाइम की वैल्यू है आफ्टर 20 सेकेंड आफ्टर इनिशिएशन ऑफ द रिएक्शन, द हाफ लाइफ पीरियड ऑफ द रिएक्शन। फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए हम कह सकते हैं कि के इक्वस टू 2.303 टी टू माइनस टी वन लॉग आर वन बाई आर टू। हाफ लाइफ फाइंड करना है तो 0.693 बाई टी हाफ, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए रेट कांस्टेंट और टी हाफ में रिलेशन है, इट शुड बी इक्वस टू 2.303 बाई टी टू माइनस टी वन लॉग आर वन बाई आर टू। तो टी हाफ हमें फाइंड करना है, टी टू की वैल्यू 20 सेकेंड रख लेंगे, टी वन की वैल्यू 10 सेकेंड रखेंगे, आर वन की वैल्यू 0.04 रखेंगे, आर टू की वैल्यू 0.03 रखेंगे और फिर हम इसे सॉल्व करके इस रिएक्शन का टी हाफ फाइंड कर लेंगे और उसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा वो 4। देन क्वेश्चन नंबर 47, द रेट ऑफ अ सर्टेन रिएक्शन इज गिवन बाय, रेट गिवन है, रेट इंक्रीजेज 100 टाइम्स व्हेन पीएच चेंज फ्रॉम दिस टू 3 to 1, द ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। तो हम कहें कि जो आर, जब आर है तो के और पीएच की वैल्यू अगर 3 कहोगे तो व्हेन पीएच इक्वल्स टू 3 देन एच प्लस इक्वल्स टू 10 पावर माइनस 3, व्हेन पीएच इक्वल्स टू 1 देन एच प्लस इक्वल्स टू 10 पावर माइनस 1। आर इक्वल्स टू के 10 पावर माइनस 3 टू डी पावर एन, ऐसा कह रहा है कि जब पी एच 3 to 1 कर रहे हैं तो रेट जो है 100 टाइम्स बढ़ जा रहा है, तो 100 आर हो जाएगा रेट और तब के और जो कंसंट्रेशन है वो 10 to the power minus 1 टू डी पावर एन। इसको इक्वेशन 1 कहें हम, आई दिस इज द इक्वेशन नंबर 2। इक्वेशन 1 को इक्वेशन 2 में जब हम डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा 1/100 इक्वल्स टू 10 to the power minus 3 10 पावर माइनस 1 टू डी पावर एन, यानी कि हम कह सकते हैं कि इसको जब सॉल्व करेंगे तो 100 इक्वल्स टू 100 का पावर एन, यानी कि एन की वैल्यू हो जाएगी 1। तो करेक्ट आंसर मिलेगा हमको सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 48, द डिकम्पोजिशन ऑफ अमोनिया ऑन गोल्ड एट लो प्रेशर इज फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, इट इज बिकॉज ऑफ, अगर प्रेशर लो रखे हैं तो अमोनिया का अमाउंट कम होगा, अमोनिया का अमाउंट अगर कम है तो जो गोल्ड के एक्टिव साइट्स हैं उनका सरफेस पे जो एक्टिव साइट्स होंगे वो सब के सब एक्टिव साइट्स अमोनिया द्वारा ऑक्यूपाइड नहीं होंगे और इस कारण से वो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन होगा। अगर गोल्ड का सभी सरफेस साइट अमोनिया से ऑक्यूपाइड रहता तो वह अमोनिया के कंसंट्रेशन पर रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड नहीं करेगा और ऐसे परिस्थिति में ऑर्डर 0 होगा। हम लोग याद भी किए फोटोकेमिकल रिएक्शंस, डिकम्पोजिशन ऑफ गैस ऑन मेटल सरफेस और 0 ऑर्डर रिएक्शन, क्योंकि वहाँ पे फोटोकेमिकल में जो रिएक्शन का रेट है वो इंटेंसिटी ऑफ लाइट पे डिपेंड करता है और इसमें जो रिएक्शन का रेट होगा वो नंबर ऑफ एक्टिव साइट्स पे डिपेंड करने लगेगा। कब? जब प्रेशर हाई रखेंगे, यहाँ पे प्रेशर है लो और जब प्रेशर लो है तो गोल्ड के एक्टिव साइट्स सब के सब कवर नहीं किए गए हैं और इसी कारण से रेट जो है वो प्रोपोर्शनल टू द सरफेस कवरेज पे है। तो इसका करेक्ट आंसर 4 होगा क्योंकि रेट प्रोपोर्शनल टू द सरफेस कवरेज, क्योंकि जो सरफेस अमोनिया कवर करेगा वहीं पर डिकम्पोजिशन होगा और जैसे जैसे हम प्रेशर बढ़ाएंगे अमोनिया का अमाउंट बढ़ेगा, सरफेस कवरेज की एरिया बढ़ेगी और डिकम्पोजिशन उस रेट से बढ़ेगा, तो हम कहेंगे फर्स्ट ऑर्डर पर रेट डिपेंड कर रहा है। करेक्ट आंसर फर्स्ट था उसका। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49, टी हाफ फॉर 0 ऑर्डर रिएक्शन, तो ऑर्डर 0 है
इनिशियल का अमाउंट दिया हुआ है जीरो ऑर्डर रिएक्शन है, इनिशियल अमाउंट है 3 × 10⁻³ मोलर और इसका टी हाफ है 30 सेकेंड। एट दिस रेट कांस्टेंट पूछ रहा है, तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए हम जानते हैं कि टी हाफ की वैल्यू इनिशियल कंसंट्रेशन बाय 2K के बराबर होता है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि के इक्वस टू आर नॉट बाय 2 × t हाफ, या आर नॉट की वैल्यू आप रख लोगे 3 × 10⁻³ बाय 2 और टी हाफ की वैल्यू 30, आप यहाँ पर नोट करोगे 30। तो ये इसको कैंसिल करेगा 10, तो आपको मिल जाएगा 1/2 × 10⁻³, यानी कि आपको जो करेक्ट आंसर होगा 1/2 × 10⁻⁴, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 5 × 10⁻⁵, ऑप्शन नंबर 3। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 50, द वैल्यू ऑफ रेट कांस्टेंट ऑफ अ फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन इज दिस, व्हाट विल बी द रेट कांस्टेंट ऑफ दैट रिएक्शन व्हेन कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट इज डबल। रेट कांस्टेंट कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट पे डिपेंड नहीं करता है, रेट कांस्टेंट डिपेंड करेगा नेचर ऑफ रिएक्टेंट, रेट कांस्टेंट डिपेंड करेगा टेम्परेचर पे, रेट कांस्टेंट डिपेंड करेगा प्रेजेंस या एब्सेंस ऑफ कैटलिस्ट पे। तो रेट कांस्टेंट टेम्परेचर प्रेजेंस ऑफ और एब्सेंस ऑफ कैटलिस्ट एज वेल एज नेचर ऑफ रिएक्टेंट पे डिपेंड करता है, वो कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट पे डिपेंड नहीं करेगा, इसलिए रेट कांस्टेंट की वैल्यू कंसंट्रेशन के साथ चेंज नहीं होगा और करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर 51, द वैल्यू ऑफ रेट कांस्टेंट फॉर अ फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन इज दिस, व्हाट विल बी टाइम रिक्वायर्ड टू रिड्यूस द कंसंट्रेशन टू 1/10 ऑफ इट्स इनिशियल कंसंट्रेशन। तो आर नॉट को हम 1 मानते हैं, आर टी 1/10 है, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है और के की वैल्यू दिया हुआ है 2.303 × 10⁻²। सेकेंड इनवर्स, तो हमें टाइम फाइंड करना है, तो कहें टी इक्वस टू 2.303 बाई के लॉग आर नॉट बाई आर टी, दैट इज 2.303। के की वैल्यू हम कहेंगे 2.303 × 10⁻², लॉग आर नॉट 1/10, लॉग 10 की वैल्यू 1 हो जाएगी, तो हमें जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो 100 सेकेंड, फर्स्ट ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 52, फॉर अ गिवन रिएक्शन, हम जानते हैं टी इनवर्स प्रोपोर्शनल टू आर नॉट टू द पावर ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। तो इस तरह से हम कहेंगे इसको और इसको अगर कंपेयर करें तो हम बोलेंगे x-1 शुड बी इक्वल टू n या x=n+1, ये वैल्यू रिप्रेजेंट करेगा ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन, तो करेक्ट आंसर होगा सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 53, हाफ लाइफ ऑफ अ रिएक्शन इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर ऑफ इनिशियल कंसंट्रेशन। अभी हम लोगों ने डिस्कस किया हाफ लाइफ इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू इनिशियल कंसंट्रेशन टू द पावर n-1, ये हम जानते हैं, वी नो दैट, और गिवन है हाफ लाइफ इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर नॉट का स्क्वायर। इसको इक्वेशन नंबर 1 करते हैं, इसे इक्वेशन नंबर 2, दोनों को जब हम कंपेयर करेंगे तो n-1 = क्या बोलेंगे 2, तो n की वैल्यू हो जाएगी 2+1 विच इज 3, तो करेक्ट आंसर इसका मिलेगा 3। क्वेश्चन नंबर 54, अ सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन स्पेसिफिक रेट ऑफ रिएक्शन, तो स्पेसिफिक रेट ऑफ रिएक्शन रेट कांस्टेंट को रिप्रेजेंट करता है
और रेट कांस्टेंट का जब हम यूनिट देखेंगे तो यूनिट ऑफ रेट कांस्टेंट मोल पर लीटर 1 माइनस एन सेकेंड इनवर्स गिवन है, ऑर्डर सेकेंड है, तो यहाँ पे मोल पर लीटर 1 माइनस टू सेकेंड माइनस वन, तो हमें जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो मोल इनवर्स लीटर पर सेकेंड, तो करेक्ट आंसर होगा थर्ड। क्वेश्चन नंबर 55, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन एट ए कॉन्स्टेंट वॉल्यूम एंड एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर, रेट कॉन्स्टेंट ऑफ रिएक्शन। फर्स्ट ऑफ ऑल हमको रिएक्शन मेंशन करना होगा, ए गैस गिव्स हाफ बी गैस प्लस सी सॉलिड। जब टाइम जीरो है तो हम प्रेशर मान लेते हैं पी नॉट, ये दोनों जीरो जीरो। जब टाइम 10 मिनट रखें तो एट टाइम टी इक्वल्स टू 10 मिनट दिस इज पी नॉट माइनस एक्स, ये एक्स बाय टू, ये जीरो। और एट टी इक्वल्स टू इन्फिनिटी ये ख़त्म हो जाएगा, इन्फिनाइट टाइम पर रिएक्शन कंप्लीट मानेंगे तो रिएक्टेंट का अमाउंट खर्च डिसअपियर हो जाएगा। वन मोल हाफ रिप्रेजेंट कर रहा है तो ये रिप्रेजेंट करेगा पी नॉट बाय टू, सॉलिड के कारण प्रेशर क्रिएट नहीं होगा। तो हम कह सकते हैं कि पी नॉट माइनस एक्स प्लस एक्स बाई टू एट 10 मिनट पर जो प्रेशर है दिस शुड बी इक्वल टू 300। इसको हम सॉल्व करके यहाँ से हम पाएंगे पी नॉट माइनस एक्स बाई टू इक्वल टू 300। एक इक्वेशन ये मिला हमें, इन्फिनाइट टाइम पे पी नॉट बाई टू, इन्फिनाइट टाइम पर प्रेशर 200 है तो इन्फिनाइट टाइम पर प्रेशर 200 मिला तो यहाँ से हम पी नॉट की वैल्यू पा गए और वो हो गया 2 × 200 दैट इज 400 पास्कल। तो अगर पी नॉट 400 है तो 400 माइनस एक्स बाई टू इक्वल टू 300 और यहाँ से हम कैलकुलेट करेंगे एक्स की वैल्यू। फिर हम को इसके लिए रेट कांस्टेंट फाइंड करना है तो अब हम फर्स्ट ऑर्डर का रिएक्शन दिया है तो फर्स्ट ऑर्डर के रिएक्शन के लिए रेट कांस्टेंट के इक्वल टू 2.303 बाई टी लॉग इनिशियल अमाउंट पी नॉट माइनस पी नॉट माइनस एक्स। हमने पी नॉट कैलकुलेट कर चुका है, एक्स भी फाइंड कर लिए हैं, टी की वैल्यू 10 रखेंगे और फिर हम वैल्यूज रख करके के की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। करेक्ट आंसर इसका होगा फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर 56, हमें इस एक्सपेरिमेंटल डेटा को देखते हुए ऑर्डर ऑफ रिएक्शन फाइंड करना है विथ रिस्पेक्ट टू ए एंड विथ रिस्पेक्ट टू बी। तो जब हमको विथ रिस्पेक्ट टू ए ऑर्डर अगर फाइंड करना होगा तो हम बी का कंसंट्रेशन सेम लेंगे जो कि ये दोनों कंसंट्रेशन सेम है। जब बी का कंसंट्रेशन सेम है तो हम देखें कि ए का कंसंट्रेशन 0.12-0.4 कर रहे हैं, मतलब हम ए के कंसंट्रेशन को 4 times बढ़ा रहे हैं। जब हम ए का कंसंट्रेशन 4 times बढ़ा रहे हैं तो रेट का इफेक्ट देखें, इस पावर को ध्यान रखिएगा, जब इस पावर को आप सेम करोगे तो ये डेसिमल पॉइंट यहाँ आ जाएगा तो आप 6 to 24 जा रहे हो। तो 6 to 24 मीन्स रेट बढ़ रहा है 4 times जब कंसंट्रेशन बढ़ रहा है 4 times। तो कंसंट्रेशन 4 times कर रहे हो तो रेट भी 4 times और हम कहते हैं कि R इक्वल्स टू के ए टू डी पावर n। तो अगर हम इसको डायरेक्टली ले लें तो हम कहेंगे R इक्वल्स टू ए टू डी पावर n, तो अगर इसको हम डबल कर दिए ये भी डबल, ये 4 times तो ये भी 4 times तो n की वैल्यू क्या हो जाएगी 1। तो ए के रिस्पेक्ट में जो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन होगा वो 1 होगा। तो इस तरह से हमको इन दोनों को एक ऑप्शन करेक्ट देखने होंगे, या तो 1 या तो 3। अब हम बी के रिस्पेक्ट में फाइंड करने जाएँ तो जब हमें बी के रिस्पेक्ट में ऑर्डर देखना होगा तो ए का कंसंट्रेशन सेम रखेंगे तो वह ये दोनों वैल्यूज होंगी। तो इस पर हम ए का कंसंट्रेशन अगर सेम करते हैं तो ये 2 to 4 यानी कि 2 times कंसंट्रेशन बढ़ रहा है। रेट जो है पावर को मैनेज कीजिए, पावर मैनेज करेंगे तो डेसिमल पॉइंट यहाँ आ जाएगा तो रेट
7 से 28, दैट इज रेट हो रहा है 4 टाइम्स. कंसंट्रेशन डबल कर रहे हैं तो रेट 4 टाइम्स हो रहा है, मीन्स ऑर्डर की वैल्यू हो जाएगी 2. तो बी के रिस्पेक्ट में सेकेंड ऑर्डर और ए के रिस्पेक्ट में फर्स्ट ऑर्डर, तो जो करेक्ट आंसर होगा वो फर्स्ट. अब हमें देखना है क्वेश्चन नंबर 57. तो यूनिट ऑफ रेट कांस्टेंट डिपेंड अपॉन, रेट कांस्टेंट की यूनिट डिपेंड करेगा. रेट कांस्टेंट की यूनिट के लिए हमारे पास फॉर्मूला है यूनिट ऑफ के मोल पर लीटर 1 माइनस एन सेकेंड इनवर्स. तो जो यूनिट डिसाइड करेगा वो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, यानी कि रेट कांस्टेंट का यूनिट ऑर्डर ऑफ रिएक्शन पे डिपेंड करेगा और किसी फैक्टर पे डिपेंड नहीं करेगा. नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 58. ऑर्डर ऑफ रेडियो एक्टिविटी इज, तो रेडियो एक्टिविटी हमें याद रखना होगा कि रेडियो एक्टिविटी इज फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन. तो अगर रेडियो एक्टिविटी फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है तो एन की वैल्यू हो जाएगी 1 और करेक्ट आंसर होगा इसका फर्स्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 59. यूनिट ऑफ रेट कॉन्स्टेंट ऑफ रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन. रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन की अगर हम बात करें तो रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन फर्स्ट ऑर्डर रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, और अगर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है तो इसके रेट कांस्टेंट की जो यूनिट होगी वह सेकेंड इनवर्स होगा. करेक्ट आंसर इज द थर्ड. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 60. आइसोडायफर्स आर फॉर्म्ड बाय, तो अगर हम आइसोडायफर की बात करें तो आइसोडायफर हैव, हम कहेंगे आइसोडायफर्स हैव सेम नंबर ऑफ एन माइनस पी. एन माइनस पी मतलब न्यूट्रॉन माइनस प्रोटॉन. तो आइसोडायफर ऐसे स्पेसीज होते हैं जिसमें न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का जो डिफरेंस है वह होगा सेम. तो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का डिफरेंस सेम हो इसके लिए अल्फा इमिशन से बनते हैं. तो हमें एक बार याद भी रहना चाहिए कि अल्फा इमिशन से आइसोडायफर बनेंगे, गामा इमिशन से किसी पे प्रभाव नहीं पड़ेगा. 1 अल्फा इमिशन और 2 बीटा इमिशन से आइसोटोप्स का फॉर्मेशन होगा, और बीटा इमिशन अगर कर रहे हैं तो बीटा इमिशन से एटमिक नंबर चेंज होगा, मास नंबर चेंज नहीं होगा, तो आइसोबार का फॉर्मेशन होगा. तो इससे आइसोटोप्स का फॉर्मेशन होगा, इससे आइसोबार का फॉर्मेशन होगा, और सिर्फ अल्फा इमिशन से आइसोडायफर बनेंगे, और आइसोडायफर के लिए न्यूट्रॉन माइनस प्रोटॉन की वैल्यू क्या होती है सेम. तो इसके लिए करेक्ट आंसर होगा फर्स्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 61. डीके कांस्टेंट ऑफ रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन इज दिस. रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन कह दिए तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, इसके लिए डीके कांस्टेंट को हम लेमडा से रिप्रेजेंट करते हैं, वह गिवन है 10^-2 सेकेंड इनवर्स. हाउ मच टाइम विल इट टेक, मीन्स हमको टाइम चाहिए फॉर 20 ग्राम ऑफ द रिएक्टेंट टू रिड्यूस 5 ग्राम. तो 20 ग्राम से 5 ग्राम जाना है, तो ये वैल्यू रिप्रेजेंट करेगा एन टी को और ये वैल्यू रिप्रेजेंट करेगा एन नॉट. तो हम इसको अक्सर कंपेयर करें कि 1/2 के रेशियो में है क्या, तो आप देख सकते हो कि इसे आप एन टी इक्वल्स टू एन नॉट 1/2 टू डी पावर नंबर ऑफ हाफ लाइफ, ये आप कह सकते हो कि 5 इक्वल्स टू 20 1/2 टू डी पावर टोटल टाइम बाय टी हाफ, या 5/20 इक्वल्स टू 1/2 टू डी पावर टोटल टाइम, और टी हाफ को आप चेंज करो तो डी के कॉन्स्टेंट दिया है तो 0.693 बाय डी के कॉन्स्टेंट 10^-2. अब आप 5/20 को क्या कर सकते हो, 1/4 कह सकते हो, या इसे और क्या लिख सकते हो, 1/2 का स्क्वायर 1/4 के बराबर होगा, यानी कि आप बोल सकते हो कि 2 इक्वल्स टू टी बाई 0.693 × 10^2. तो यहाँ से आप टी की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं कैलकुलेट करके, और वो वैल्यू होगा सेकेंड. देन क्वेश्चन नंबर 62. ड्यूरिंग डिसइंटीग्रेशन ऑफ रेडियो एक्टिव एलिमेंट इट इज 60% कम्प्लीटेड इन 60 मिनट. तो रेडियो एक्टिव है तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन हो गया, टाइम की भर है हमारे पास 60 मिनट. 60% कम्प्लीटेड मीन्स जो एन नॉट की वैल्यू है उसको 100 मानो, और एन टी को कहो आप 100 माइनस एन टी की वैल्यू होगी 100
माइनस 60, दैट इज 40. हमको 50% डीके के लिए टाइम, तो 50% डीके मीन्स हम कह सकते हैं कि हमें जो मिल रहा पूछ रहा है वो क्या पूछ रहा है, टी हाफ. तो हम इसके लिए फर्स्ट ऑर्डर के लिए इक्वेशन यूज करेंगे, टी इक्वस टू 2.303. के यूज करते हैं जहाँ पे के लिए 0.693 टी हाफ लॉग इनिशियल अमाउंट 60 और अमाउंट आफ्टर कंप्लीशन 40. इसे हम सॉल्व करेंगे और टी की वैल्यू 60 दिया हुआ है, तो हम इसको फर्दर कह सकते हैं कि 60 इक्वस टू, देखिए इसे अगर हम कैंसिल करें तो ये 0.3 मिलेगा हमें. तो हम कहेंगे 60 इक्वस टू टी हाफ बाई 0.3 लॉग, और यहाँ पे आप कैंसिल हो जाएगा तो 5/2 लॉग 5/2. तो इसे सॉल्व करके आप टी हाफ फाइंड कर सकते हो, और टी हाफ जो है वो जो सॉल्व करोगे वो टी हाफ सॉल्व करके क्वेश्चन करेक्ट आंसर मिल जाएगा आपको. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 63, फॉर रेडियो एक्टिव डीके, डीके कांस्टेंट डिपेंड ऑन. फिर भाई डीके कांस्टेंट देखना है, तो डीके कांस्टेंट नेचर ऑफ रिएक्टेंट, नेचर ऑफ रिएक्टेंट इज नेचर ऑफ एलिमेंट. डीके कांस्टेंट इज ए टाइप ऑफ रेट कांस्टेंट, रेट कांस्टेंट नेचर ऑफ रिएक्टेंट, टेम्परेचर एंड प्रेजेंस ऑफ कैटेलिस्ट जब रिएक्शन केमिकल रिएक्शन हो. रेडियो एक्टिविटी न्यूक्लियर रिएक्शन है, और न्यूक्लियर रिएक्शन एक्सटर्नल इन्वायरमेंट पे डिपेंड नहीं करता. इट मीन्स न्यूक्लियर रिएक्शन टेम्परेचर पे प्रेशर पे डिपेंड नहीं करेगा, तो वो डिपेंड करेगा स्टेबिलिटी ऑफ न्यूक्लियस पे. स्टेबिलिटी ऑफ न्यूक्लियस देखने के लिए हम N/P रेशियो देख सकते हैं, पैकिंग फ्रैक्शन ऑफ न्यूक्लियस देख सकते हैं, बाइंडिंग एनर्जी ऑफ न्यूक्लियस देख सकते हैं. तो यहाँ पर जो रेट कॉन्स्टेंट है उसको प्रभावित करने वाले फैक्टर्स ये होंगे, और वो सब के सब एलिमेंट्स टू एलिमेंट वेरी करेंगे. तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो होगा नेचर ऑफ द एलिमेंट. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 64, व्हेन वी इंक्रीज टेम्परेचर द रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीजेज. रेट ऑफ रिएक्शन टेम्परेचर से अगर बढ़ रहा है तो रेट कांस्टेंट के कारण बढ़ेगा. अगर रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ रहा है टेम्परेचर बढ़ाने से, तो वो ड्यू टू इंक्रीज इन रेट कांस्टेंट. रेट कांस्टेंट को देखने के लिए हम आर्हेनियस इक्वेशन की बात करेंगे, तो माइनस EA/RT. ये डेटा रिप्रेजेंट करता है फ्रैक्शन ऑफ एक्टिव मॉलिक्यूल, फ्रैक्शन ऑफ एक्टिव मॉलिक्यूल्स. तो अगर हम टेम्परेचर राइज करेंगे तो ये पूरी वैल्यू राइज करेगी, तो फ्रैक्शन ऑफ एक्टिव मॉलिक्यूल्स बढ़ेंगे, उस कारण से के बढ़ेगा, इस कारण से रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ेगा. तो इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा इंक्रीज इन फ्रैक्शन ऑफ एक्टिव मॉलिक्यूल्स. देन नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 65, विच वन रिप्रेजेंट फ्रेंडलिक एडजॉर्प्शन आइसोथर्म. तो फॉर फ्रेंडलिक एडजॉर्प्शन आइसोथर्म यू कैन से दैट X/M इक्वस टू K P^(1/N). 1/N की वैल्यू जो है वो ग्रेटर देन 0 और लेस देन 1. तो 1/N की वैल्यू 0 से अधिक और 1 से कम होगा, तो अब देख लो ये वो नहीं होगा, -1 नहीं हो सकता. क्या मिलेगा आपको करेक्ट आंसर, थर्ड. क्वेश्चन नंबर 66, देन tan थीटा एंड ओ ए रिस्पेक्टिवली करस्पॉन्ड टू. तो आपको log X/M और log P दिया है. फ्रेंडलिक एडजॉर्प्शन आइसोथर्म का कंसेप्ट यूज करेंगे, तब कहोगे कि log आपके पास है X/M इक्वस टू K P^(1/N). अगर log के टर्म में लो तो आप बोलोगे log X/M इक्वस टू log K+1/N log P. तो ये वैल्यू स्लोप रिप्रेजेंट करेगा tan थीटा, और ये पॉजिटिव इंटरसेप्ट रिप्रेजेंट करेगा. इट मीन्स OA. तो OA की वैल्यू हो जाएगी log K, और tan थीटा की वैल्यू होगी 1/N. तो 1/N tan थीटा और OA log K. तो करेक्ट आंसर इज द थर्ड. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 67, इन एडजॉर्प्शन ऑफ ऑक्जेलिक एसिड ऑन एक्टिवेटेड चारकोल, द एक्टिवेटेड चारकोल इज. ऑक्जेलिक एसिड ऑन एक्टिवेटेड चारकोल, तो ये आपको रिप्रेजेंट करेगा एक्टिवेटेड चारकोल एडजॉर्बेंट को, और ऑक्जेलिक एसिड रिप्रेजेंट करेगा एडजॉर्बेट. जिसका एडजॉर्प्शन होता है उसे एडजॉर्बेट बोलते हैं,
जिस पर एडजॉर्प्शन होता है उसको एडजॉर्बेंट बोलते हैं। ऑक्सैलिक एसिड का एडजॉर्प्शन हो रहा है एक्टिवेटेड चारकोल पर, तो ऑक्सैलिक एसिड एडजॉर्बेट कहा जाएगा और एक्टिवेटेड चारकोल एडजॉर्बेंट बोला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 68, द गैस दैट इज एडजॉर्ब टू अ लार्ज एक्सटेंट ऑन चारकोल। तो एक्सटेंट ऑफ एडजॉर्प्शन, एक्सटेंट ऑफ एडजॉर्प्शन ऑफ गैस डिपेंड ऑन इज ऑफ लिक्विफिकेशन ऑफ गैस, एक्सटेंट ऑफ एडजॉर्प्शन ऑफ गैस डिपेंड्स ऑन इज ऑफ लिक्विफिकेशन ऑफ गैस। और गैस क्यों ऐसा कह रहे हैं हम, क्योंकि जब गैस एडजॉर्ब होगी तो वह गैसियस फेज से सॉलिड फेज में चली जाएगी, तो वह गैस इजिली सॉलिड फेज में चली जाएगी जो इजिली लिक्विफाइड हो, और वह गैस इजिली लिक्विफाइड होगा जिसके लिए स्ट्रेंथ ऑफ इंटर मॉलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वैल्यू अधिक हो। स्ट्रेंथ ऑफ इंटर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को रिप्रेजेंट करेगा वैन डर वाल कांस्टेंट ए या टी सी, इनमें से कोई भी एक फैक्टर को हम कंपेयर करके इस बात को बोल सकते थे। तो स्ट्रेंथ ऑफ इंटरमोलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कंपेयर करें, ये नॉन पोलर है डाइपोल डाइपोल, ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, और ये दोनों नॉन पोलर है तो डिस्पर्सन फोर्स या लंदन फोर्स, तो इसमें ज़्यादा लंदन फोर्स, इसमें वेरी कम लंदन फोर्स, तो वेरी वीक लंदन फोर्स एच टू में होगा, और स्ट्रांगेस्ट इंटरमोलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हाइड्रोजन बॉन्डिंग है अमोनिया में, तो इसमें इंटरमोलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन का स्ट्रेंथ अधिक है, तो इस कारण से इसका एडजॉर्प्शन सबसे अधिक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 69, रेट ऑफ फिजिकल एडजॉर्प्शन इंक्रीजेज। फिजिकल एडजॉर्प्शन टेम्परेचर बढ़ाने पे घटेगा और प्रेशर बढ़ाने पे बढ़ेगा, तो अगर फिजिकल एडजॉर्प्शन बढ़ा रहे हैं तो प्रेशर इंक्रीज करना चाहिए, टेम्परेचर डिक्रीज करना चाहिए और सरफेस एरिया अधिक रखना चाहिए। अब मिला लेते हैं, हम टेम्परेचर डिक्रीज करेंगे तो रेट ऑफ फिजिकल एडजॉर्प्शन बढ़ेगा, दैट्स ऑल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 70, सेफ सेलेक्टिव कैटलिसिस इज अ रिएक्शन कैटलाइज्ड बाय। तो सेफ सेलेक्टिव कैटलिसिस में जो कैटलिस्ट लेंगे उसके जो एक्टिव साइड या उसके जो पोर्स हैं उनकी साइज रिएक्टेंट के साइज के इक्विवेलेंट होना चाहिए, तो इस तरह का कैटलिसिस जियोलाइट के द्वारा होता है, फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 71, विच हैज हाइएस्ट स्टैंडर्ड मोलर एंट्रोपी। तो जब हम हाइएस्ट की बात करेंगे, सबका सब गैसियस स्टेट में होगा स्टैंडर्ड कंडीशन में, तो अगर गैसियस स्टेट में है तो मोलर एंट्रोपी एटॉमिसिटी बढ़ने के साथ बढ़ेगा, तो सबसे ज़्यादा एटॉमिसिटी फोर्थ का है तो इसका मोलर एंट्रोपी सबसे अधिक होगा, तो करेक्ट आंसर इसका 4। क्वेश्चन नंबर 72, विच इज आइसोएंट्रोपिक प्रोसेस। आइसोएंट्रोपिक प्रोसेस का मीनिंग है कि डेल एस की वैल्यू जीरो होना चाहिए। इरिवर्सिबल अगर कह दिए एडियाबेटिक, तो इरिवर्सिबल एडियाबेटिक के लिए जो डेल एस होगा वो एन सी वी एल एन टी टू बाई टी वन प्लस एन आर एल एन वी टू बाई वी वन। रिवर्सिबल एडियाबेटिक अगर कह रहे हैं तो रिवर्सिबल एडियाबेटिक में क्यू रिवर्सिबल की वैल्यू जीरो हो जाएगा, तो डेल एस सिस्टम जो कि क्यू रिवर्सिबल बाई टी है वो जीरो बाई टी दैट इज जीरो, यानी कि रिवर्सिबल एडियाबेटिक एक्सपेंशन में डेल एस जीरो होगा और वह प्रोसेस कहा जाएगा आइसोएंट्रोपिक प्रोसेस, तो इसका करेक्ट आंसर होगा 2। आइसोथर्मल मिक्सिंग जब करोगे तो मिक्सिंग के दौरान आइसोथर्मल मिक्सिंग है तो नॉन रिएक्टिंग गैसेस हैं, अमाउंट ऑफ गैस बढ़ेगा, रैंडमनेस बढ़ेगा, डेल्टा एस इसमें राइज करेगा, तो इसमें डेल्टा एस पॉजिटिव होगा। आइसोथर्मल एक्सपेंशन जब गैस का एक्सपेंशन करेंगे तो रैंडमनेस बढ़ेगा, तो इसमें भी डेल्टा एस क्या होगा पॉजिटिव होगा, तो इसका करेक्ट आंसर होगा 2। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 73, द टेम्परेचर डिपेंड ऑफ इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट ऑफ अ रिएक्शन इज गिवन बाई द रिलेशन। हमको डेल एस फाइंड करना है, एल एन के दिया हुआ है, तो हम जानते हैं डेल जी नॉट इक्वल्स टू माइनस आर टी एल एन के सी। डेल जी नॉट को जब हम चेंज करेंगे तो हम कहेंगे कि डेल एच नॉट माइनस टी डेल एस नॉट इक्वल्स टू माइनस
RT LN KC, या हम अगर LN KC फाइंड करना चाहें तो इसको डिवाइड करेंगे, तो माइनस डेल एच नॉट बाई RT माइनस प्लस हो जाएगा, तो ऐसे लिख रहे हैं माइनस टी डेल एस नॉट बाई माइनस RT, तो ये इसको कैंसिल करेगा और हमें मिलेगा LN K इक्वल्स टू माइनस डेल एच नॉट बाई RT प्लस, ये साइन इसको प्लस कर देगा, डेल एस नॉट बाई आर। तो इस इक्वेशन को हम अपने गिवन इक्वेशन से जब कंपेयर करेंगे तो हम पाएंगे कि डेल एस नॉट बाई आर, क्योंकि ये फैक्टर इसके साथ कंपेयर होगा और ये फैक्टर इसके साथ कंपेयर होगा, तो डेल एस नॉट बाई आर इक्वल्स टू 4.8, दैट इज डेल एस नॉट इक्वल्स टू 4.8 इंटू आर। आर की वैल्यू को रखने के वक्त हम यूनिट ध्यान देंगे, यूनिट जूल में है तो हम इसको 4.8 और आर की वैल्यू 8.314, अतः ये जूल, एंट्रोपी है तो पर केल्विन पर मोल मिलेगा आंसर हमको सेकेंड 74.1 मोल ऑफ एन आइडियल गैस इनिशियली प्रेजेंट इन 2 लीटर इंसुलेटर सिलेंडर एट 300 केल्विन इज अलाउड टू एक्सपेंड अगेंस्ट वैक्यूम। अगेंस्ट वैक्यूम अगर कह रहे हैं तो पी एक्सटर्नल की वैल्यू 0 हो जाएगी। वर्क डन देखना है हमें तो हम W इक्वल्स टू माइनस पी एक्सटर्नल इंटू डेल भी कहेंगे, और पी एक्सटर्नल की वैल्यू 0 है तो पूरी वैल्यू क्या हो जाएगी 0। तो इस तरह से करेक्ट आंसर जो मिलेगा हमको फर्स्ट। नेक्स्ट 75.2 मोल ऑफ एन आइडियल गैस मोनोएटॉमिक है, इनिशियली प्रेजेंट वॉल्यूम दिया हुआ है, इंसुलेटेड सिलेंडर है, इंसुलेटेड सिलेंडर मीन्स हीट एक्सचेंज बिटवीन सिस्टम एंड सराउंडिंग इज 0, इज अलाउड एक्सपेंड अगेंस्ट वैक्यूम, अगेंस्ट वैक्यूम मीन्स पी एक्सटर्नल की वैल्यू 0, और पी एक्सटर्नल 0 कहते हैं आप W क्या कहोगे 0। कैलकुलेट चेंज इन एंथैल्पी, तो हमें चाहिए डेल एच। अगर हमें डेल एच कैलकुलेट करना है तो गैस आइडियल है, तो आइडियल गैस के कारण हम कह सकते हैं कि डेल एच की वैल्यू NCP ΔT के बराबर होगा। अब W 0 है, Q 0 है, तो हम FLOT यूज कर लेते हैं। FL हम यूज करेंगे FLOT, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। तो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स डेल U इक्वल्स टू Q प्लस W, तो Q 0, W 0, तो डेल U की वैल्यू NCB ΔT वी शुड बी इक्वल टू 0, दैट इज ΔT की वैल्यू क्या मिलेगी हमें 0। ये क्यों यूज किया मैं, क्योंकि आइडियल गैस है तो आइडियल गैस के लिए ΔU की वैल्यू NCB ΔT रखा जा सकता है, तो इसलिए हमने ΔU की जगह पे NCB ΔT रखा, और ये दोनों वैल्यू 0 है तो हम दिस शुड बी इक्वल टू 0, यानी कि ΔT की वैल्यू क्या हो गई 0। अगर ΔT 0 है तो ये भी क्या हो जाएगा 0, क्योंकि ΔT 0 है तो यहाँ पर आप 0 रखोगे तो डेल एच की वैल्यू क्या मिलेगा आपको 0। तो इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा 4। नेक्स्ट क्वेश्चन 65, 1 मोल ऑफ एन आइडियल गैस इनिशियली प्रेजेंट इन 2 लीटर इंसुलेटेड सिलेंडर एट 300 केल्विन इज अलाउड टू एक्सपेंड अगेंस्ट वैक्यूम टू 8 लीटर, चेंज इन एंट्रोपी, एंट्रोपी चेंज देखना है हमें, तो एक्सपेंशन हो रहा है आइडियल गैस का और वॉल्यूम चेंज हो रहा है, तो इसके लिए 2.303 NR log V2/V1, जो यूनिट है या तो जूल में है या कैलोरी में है। अब देखिए वॉल्यूम में एक्सपेंशन है तो एंट्रोपी बढ़ेगा, अगर एंट्रोपी बढ़ेगा तो वैल्यू पॉजिटिव होना चाहिए, करेक्ट आंसर सेकेंड। इसे हम चाहें तो बिना सॉल्व किए भी पा सकते थे, कैसे, 1 मोल आइडियल गैस एक्सपेंड, तो एक्सपेंड अगर कह रहे हो तो एक्सपेंशन मतलब गैस की एंट्रोपी ग्रेटर देन 0, क्योंकि ड्यूरिंग एक्सपेंशन ऑफ गैस एंट्रोपी ऑफ गैस इंक्रीजेज, अगर एंट्रोपी ऑफ गैस इंक्रीज करेगा तो 0 हो नहीं सकता, नेगेटिव नहीं हो सकता, नेगेटिव नहीं हो सकता, तो यही वैल्यू होनी चाहिए। अगर आप इसको सॉल्व करके जस्टिफाई करना चाहोगे
तो 2.303 एन की वैल्यू 1, आर की वैल्यू जूल के अकॉर्डिंग रख लो 8.314 लॉग, और वी टू की वैल्यू 8 और वी वन की वैल्यू रख लो 2। इसे जब सॉल्व करेंगे तो आपको 11.52 जूल पर केल्विन मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 77, 1 मोल ऑफ एन आइडियल गैस इन ए स्लीप प्रेजेंट 10-2 लीटर इंसुलेटर सिलेंडर एट 300 केल्विन इज अलाउड टू एक्सपेंड अगेंस्ट बाय कूम चेंज इन गिव्स फ्री एनर्जी। तो हमें फाइंड करना है डेल जी, तो डेल जी चेंज इन गिव्स फ्री एनर्जी फाइंड करने के लिए हम कहेंगे डेल जी इक्वल्स टू टी इंटू डेल एस टोटल। टेम्परेचर मिला है हमारे पास, टेम्परेचर गिवन है 300 केल्विन, तो हमारे पास टेम्परेचर है 300 केल्विन। डेल एस टोटल अगर फाइंड करने जाएंगे तो डेल एस टोटल के लिए डेल एस सिस्टम प्लस डेल एस सराउंडिंग, गैस का एक्सपेंशन हो रहा है तो डेल एस सिस्टम 2.303 एन आर टी लॉग वी टू बाई वी वन, और डेल एस सराउंडिंग क्यू सराउंडिंग बाई टी, इसकी वैल्यू 0 हो जाएगी क्योंकि इंसुलेटेड है। तो अगर इंसुलेटेड है तो सराउंडिंग और सिस्टम के बीच में क्यू का चेंज नहीं होगा और इस कारण से ये वैल्यू 0 होगी। तो जो डेल एस टोटल मिलेगा वो 2.303 एन की वैल्यू 1, आर की वैल्यू 8.314, टेम्परेचर 300 लॉग 8/2। इसे जब हम सॉल्व करेंगे तो मिलेगा 11.52। इस वैल्यू को हम यहाँ रखेंगे तो माइनस 300 इंटू 11.52 जूल में मिलेगा। तो इस तरह से जो करेक्ट आंसर होगा वो 4। क्वेश्चन नंबर 78, विच ऑफ द फॉलोइंग थर्मोडायनामिक प्रॉपर्टी मस्ट बी एसोसिएटेड विथ अ रिएक्शन फाउंड टू बी स्पॉन्टेनियस एट हाई टेम्परेचर बट नॉन स्पॉन्टेनियस एट लो टेम्परेचर। तो जब भी आप थर्मोडायनामिक प्रॉपर्टी को स्पॉन्टेनियस या नॉन स्पॉन्टेनियस देखेंगे तो इसके लिए आप रिलेशन यूज करेंगे ये। अगर स्पॉन्टेनियस है तो ये वैल्यू नेगेटिव होना चाहिए, और इसको नेगेटिव कर रहा है हाई टेम्परेचर पे, मतलब ये अधिक होगा और ये क्या होगा कम, तो ये मॉड में लेकर के इसको कंपेयर करेंगे। तो हाई टेम्परेचर पे ये वैल्यू अगर अधिक है और ये वैल्यू कम है तो नेगेटिव हो रहा है, जब टेम्परेचर लो कर रहे हो तो ये वैल्यू कम हो जाएगा ये वैल्यू अधिक होगा, और तब नॉन स्पॉन्टेनियस मतलब ये पॉजिटिव आ रहा है यानी कि ये भी प्लस है और ये भी प्लस है। तो ये कंडीशन अप्लाइड होगा अगर कोई केमिकल रिएक्शन हाई टेम्परेचर पे स्पॉन्टेनियस है और लो टेम्परेचर पे नॉन स्पॉन्टेनियस है, इट मीन्स उस रिएक्शन का डेल एच पॉजिटिव और डेल एस भी क्या होगा पॉजिटिव। तो इसके लिए जो रिलेशन मिलेगा वो 3rd, कि डेल एच ग्रेटर देन 0 और डेल एस भी ग्रेटर देन 0। नेक्स्ट क्वेश्चन 79, इफ द फॉलोइंग रिएक्शन इज स्पॉन्टेनियस देन विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज ट्रू। तो अगर स्पॉन्टेनियस है तो इसके लिए डेल जी शुड बी नेगेटिव। अब हमें जो स्टेटमेंट है वो डेल जी नॉट के रिस्पेक्ट में दिया गया है, तो हम कहेंगे कि स्पॉन्ट ये जो रिएक्शन है वो स्टैंडर्ड कंडीशन में हो रहा है, तब इसका डेल जी नॉट क्या होना चाहिए नेगेटिव। तो डेल जी नॉट अगर नेगेटिव हो तो उसके लिए जो वैल्यू है वो आर टी एल एन के सी, तो इसको नेगेटिव होने के लिए इसे क्या होना चाहिए पॉजिटिव। तो वह रिएक्शन वह ऑप्शन जिसमें डेल जी लेस देन 0 और के सी ग्रेटर देन 1 हो तभी तो पॉजिटिव होगा, करेक्ट आंसर होगा। तो इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा डेल के सी ग्रेटर देन 1 और डेल जी लेस देन 0, सेकेंड ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट, एन ओपन वेसल कंटेन एक्सेस ऑफ एच सी एल एट दिस, तो एच सी एल एक्वस रखे हैं हम, 2 मोल ऑफ जिंक इज डिजॉल्व, जब इसमें हम जिंक सॉलिड डिजॉल्व करेंगे फॉर्म करेगा ये जेड एन
Cl2 एक्वस Zn Cl2 एक्वस प्लस H2 गैस। तो इसमें जिंक ऐड करने पे H2 गैस बनेगा और ये वैसल से बाहर निकलेगा। तो H2 गैस के इवोल्यूशन के कारण ये सिस्टम वर्क करेगा। तो पूरा का पूरा जो ये है, इसको हमने रख रखा है ओपन वेसल में, तो इस पे जो एक्सटर्नल प्रेशर है वह 1 atm है। इस एक्सटर्नल प्रेशर के अगेंस्ट ड्यू टू इवोल्यूशन ऑफ हाइड्रोजन गैस सिस्टम डू वर्क। तो हम जो W है वह माइनस पी एक्सटर्नल इंटू डेल वी चेंज इन वॉल्यूम है और ड्यू टू फॉर्मेशन ऑफ H2 गैस है। तो हम PV इक्वल्स टू NRT, फिर इसको कह सकते हैं DPV, तो ये हो जाएगा DNRT। अतः हमको PDV की जो वैल्यू मिलेगी वो DNRT, यानी कि हम कह सकते हैं कि W इक्वल्स टू माइनस PATM ΔV, वी शुड बी इक्वल्स टू माइनस नंबर ऑफ मोल्स ऑफ H2 फॉर्म, नंबर ऑफ मोल्स ऑफ H2 फॉर्म इंटू RT। तो जब 1 मोल जिंक है तो 1 मोल H2 बनेगा, जब 2 मोल जिंक ऐड कर रहे हैं तो H2 बनेगा 2 मोल। तो इस तरह से माइनस 2, R की वैल्यू जूल चल रहा है तो 8.314 जूल में रहेगा और किलो जूल के लिए 10⁻³ और टेम्परेचर 298, ये आ जाएगा किलो जूल में। तो इस तरह से जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो होगा ऑप्शन नंबर 2। थैंक यू स्टूडेंट, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, थैंक्स अ लॉट।